So once again, at the outset, very, very good morning to all of you. And thank you for having me here to speak on mindfulness beyond. Avinash sir, may I request you to please mute yourself? And I request the entire audience also just to bear for some time. I think it's just a matter of time, then we'll be able to all get, you know, streamlined. So we all know that mindfulness is nothing but, just let me share the screen first and then we'll get going. Yeah, that should be enough. Again, a validation from you all whether I am, my screen is visible now, the entirety. Mindfulness, Corona and beyond. This is the topic. And this is the topic that we have been seeing. Witnessing. Sir, now yes. it is visible. Right. Thank you for the confirmation, sir. May I proceed now? Yes. Right. Thank you. We all know that for past 1.5 years that we are toiling, fighting very hard with this particular virus called as Corona. And it's been termed as COVID-19 because the onset was 2019. But the worst part is that without knowing the fatality of it, the severity of it, we were absolutely caught unaware. Aur jab hum ye dekhte hain aaj ke stage 1, stage 2 aur stage 3 bhi aa gaya, jo haal hi mein Nasik mein abhi ghoshit kiya gaya tha ki 30 log wahan par delta strain se paaye gaye hain. मेरा ऐसा मानना है कि स्टेज 1 ने हमें कुछ खास नहीं सिखाया था, सिर्फ सिवाय इसके कि हम थोड़े से पेशेंट हो जाए, थोड़े से रेजिलिएंट हो जाए, अपने परिवार में रहें, सीमित रहें, बंद के रहें. ये कोरोना की सीख थी स्टेज 1 के लिए. स्टेज 2 हमने बहुत भयानक देखा. शायद हो सकता है कि शहर से बाहर लोगों ने उतनी त्रासदी नहीं देखी होगी, बट व्हेन इट कम्स टू द अर्बन पीपल, अर्बन पॉपुलेशन, दे वर द वर्स्ट अफेक्टेड. When it comes to just, you know, arresting a disease or a disorder or a pandemic, I think it takes a lot. Our understanding of stage 2 is purely on the fatalities, on the death that we have seen, that people who are still suffering from corona, maybe psychological and some part of their body, you know, doing some physical damage being done by corona. I think that is what we are all seeing as of now. But स्टेज 3 है अभी हमारे सामने, दस्तक दे रहा है. हमें क्या करना चाहिए, ये अब शायद खुली किताब है हमें समझने के लिए कि हमें शायद अब सचेत रहना है और जो हानि हो चुकी है, जो क्षति हो चुकी है, उससे हमें कम से कम अपने परिवार को और अपने आप को बचाना है. क्योंकि ये सिर्फ एक बात बता के जाती है कोरोना, और वो है लिव इन द मोमेंट. अगर आज आपको मालूम है कि आप परेशानी में रहेंगे तो आपको उस परेशानी से जूझना है, अपने आप जूझना है, और अपने आप ही सचेत करते हुए कि आपने अभी क्या देखा, स्टेज 1 स्टेज 2 में क्या देखा है, आपको वो आज करना है. लिव इन द मोमेंट, लिव इन द ब्रेथ. दिस इज बीइंग ब्रॉट बाय स्किल इन्फ्लुएंसर मनीष नायर. सो लेट्स गेट इनटू इट. लेट्स टेक द इनिशियल स्टॉक एज टू व्हाट हैज हैपेंड विद कोरोना एंड COVID-19 स्पेसिफिक. Now, COVID-19 may end up affecting as many as 100 million, taking 1 million as 10 lakh people around the world, claiming as many as 1 million lives. So if you go by countries, there are different figures and facts coming out from different countries that they are affected, not affected, badly affected. I think the figures will vary. Aap jitni deshon ki baat karenge, Italy ne sabse zyada maar saha hai, kyunki वुहान से इटली एक डायरेक्ट फ्लाइट है जहां पर 1 लाख से ज्यादा मजदूर काम करते हैं कपड़ा मिल में इटली में. वहां जब लोग पहली बार गए तो लोगों ने कहा कि हम चाइनीज से ज्यादा हम इंसान हैं, हम कोरोना फैलाने वाले नहीं है. इसलिए वो हर चौक पे खड़े होते थे और उन्हें इटालियंस जो वहां की सिटीजन है वो उन्हें गले लगाती थी. यही गले लगने का बहुत बड़ा कारण इटली के महामारी फैली है. ये इसका बहुत बड़ा कारण वो गले मिलना था और सोशल डिस्टेंसिंग ना करना था.
इसीलिए अगर WHO ये कहता है कि हिंदुस्तान में 40 लाख से ज्यादा लोग क्षतिग्रस्त हुए हैं, तो इसमें मेरे को कोई सरप्राइज नहीं नजर आता है. आई डेफिनेटली सी अ पॉइंट व्हेन WHO इज मेकिंग मे बी ओनली 10 लाख माइट हैव गॉट अफेक्टेड और मे बी 3 लाख एज अ गवर्नमेंट यू नो डिस्क्लोजेस द फिगर, बट टू मी देर आर मोर पीपल विच हैज गॉटन अफेक्टेड नॉट ओनली अलोन विद कोरोना बट ऑल्सो विद द you know side effects of corona, maybe what it has you know done as a damage psychologically. So my story of what I account from the past, immediate past facts and figures, if I go by it, is purely corona damaging very many people, a good population, 100 million households in India. So if you account 1 million as 10 lakh, multiply that 20 as well, add that 20, you'll come to that figure. About 50 million just in construction, where the earning member is employed in the unorganized sector. Hum baat karte hain urban aur rural ki, hum un logo ki baat nahi karte hain jinhone shayad Mumbai se palayan kiya hoga apne ghar ki taraf. Kitne sare mazdoor the jo road pe dikhai diye aur jo apni परिवार से भी नहीं मिल पाए. ऐसे बहुत लोग हैं जो अपने परिवार के किसी सदस्य को पूरी तरह नहीं मिल पाया, जब वो पहुंचे तो उनमें से कुछ लोग ऑलरेडी जा चुके थे. ये वो कहानी है जहां पर मैं 50 मिलियन कंस्ट्रक्शन वर्कर की बात भी कर रहा हूं. तो क्षतिग्रस्ती हुई है और चारों तरफ हुई है, बहुत बुरी तरह उन जगह पे हुई है जहां पर पॉपुलेशन डेंस था, जैसे कि हिंदुस्तान और इटली, यूएस में भी, क्योंकि वहां लाइफस्टाइल बहुत ओपन है, वहां पर लोग इतने उनका इंश्योरेंस है, हेल्थ इंश्योरेंस है, इसलिए शायद वो लोग यू नो विदाउट एनी फियर दे स्टेप आउट एंड दे डू व्हाटएवर दे वांट टू डू. बट पॉइंट इज दैट लॉट ऑफ पीपल गॉट अफेक्टेड. नाउ हाउ इट हैज बॉइल्ड डाउन टू अ वायरल डिजीज टू अ इकोनॉमिक डिसऑर्डर, लेट्स ट्राई एंड अंडरस्टैंड. नाउ वी आर एक्सपेक्टिंग डबल डिजिट ड्रॉप्स इन द GDP. नाउ GDP हमारा हिंदुस्तान का डबल डिजिट गया ही नहीं था, चाइना का डबल डिजिट था और बहुत सारे डेवलप्ड इकोनॉमी का था, लेकिन वो भी अब डबल डिजिट से नीचे आ जाएगा. लेटेस्ट में हम चाइनीज इकोनॉमी की बात कर रहे हैं जो ऑलरेडी डूम की तरफ जा रही है. क्यों जा रही है? क्योंकि ये शुरुआत वहां से हुई थी और बहुत सारे देशों ने वहां अपना जो भी प्रेजेंस था वो धीरे धीरे विदड्रॉ करने की बात की और कर दिया है. नाउ देयर इज एन 80% ड्रॉप इन द सेल्स ऑफ ऑटोमोबाइल्स इन चाइना एंड नॉट very less in India as well. Now, automobile industry is affected everywhere. Brazil is expecting a GDP, just to give you, you know, the how it is spread out. I'd like to just briefly touch upon this. You can see it that GDP growth in Brazil, as we are talking about 5.5. We are talking about US, that is 2.8. We're talking about France and UK expecting 5%. Germany 6.8, Italy is 7%. So this is in cumulative figure that I'm trying to give you. This is an estimated fact which is directly coming from what corona has done to the humankind. Mera manna hai ki corona ne jo damage karna tha kar diya aur uske damage kam se kam aane wale 2 saal tak dikhenge. Kyun dikhenge? Kyunki aaj bhi jab तीसरा स्टेज दस्तक दे रहा है, डेल्टा वायरस ऑलरेडी पूना नासिक में पाया गया है, वो कभी भी नागपुर आ सकता है. और नागपुर में आप देख रहे हैं कि जितने हिंदुस्तानी पॉपुलेशन है, जितने भी पॉपुलेशन है, वो सब हम भले ही सैनिटाइजर यूज कर रहे होंगे, हम हैंड वॉश कर रहे होंगे, मास्क पहन रहे होंगे और सोशल डिस्टेंसिंग कर रहे होंगे, लेकिन उतना नहीं कर रहे हैं जितना हमें एक्चुअली करना चाहिए. आइए हम चाइना की भी बात करते हैं. 1% ग्रोथ की बात कर रहा है चाइना. चाइना वर्ल्ड ओवर पूरे एंटायर ग्लोब में एक सीख सिखाता था हमें, और वो था कि सबसे बड़ी इकोनॉमी जो इमर्ज हुई है लास्ट 2 decades, आई थिंक चाइना एकमात्र ऐसा देश है. उन्होंने बड़े बड़े देशों को धक्का दिया है, हला दिया है, क्योंकि उनके 27 इंटरनेशनल फुटबॉल स्टेडियम जितना तो सिर्फ उनका यार्ड है, उनका जो स्टॉक जो लोग पार्क करते हैं वो है. और इतना बड़ा अगर एरिया है जहां पर वो मैन्युफैक्चर गुड्स को शिपिंग के लिए लेके जाते हैं, वो आज खाली दिख रहा है. तो आप सोच सकते हैं कि ये हालात है जो कोरोना ने किया है हमारे लिए. आइए कुछ कंसर्न है जो मैं अपनी तरफ से बताना चाहता हूं कि वी ऑल शुडंट फॉरगेट दैट कोविड 19 इज अ पब्लिक हेल्थ क्राइसिस. इट्स नॉट रियली अ
economic crisis. It has turned out to be an economic crisis. Why? Because the economy has gotten affected. The economy strife is the resultant effect of this global health scare. Now, I'm talking about global health scare. Ek dar jo hamare acche shayad sehat se, hamare acche sehat rakhne se shayad nahi hota, wo ho raha hai. Agar hum sab sehatmand hote hain, to shayad itni shatigrasti nahi hoti. और मात्र ये समझने के लिए हमें काफी है कि कोविड 19 एक वायरल डिजीज है, इकोनॉमिक डिजीज नहीं है, इसलिए हम इससे उभर के आ सकते हैं. और ऐसा हो भी रहा है. जब पूरा का पूरा डोमिनो इफेक्ट हमें दिख रहा है कि ऑफलाइन यानी फिजिकल एग्जिस्टेंस से हम पूरा का पूरा ऑनलाइन में शिफ्ट हो रहे हैं. अब जरूरत क्या है, अब कंसर्न क्या है? अब कंसर्न ये है कि हम अपना कॉन्फिडेंस बरकरार रखें. कॉन्फिडेंस क्या होता है? कॉन्फिडेंस सिर्फ ज्ञान होता है. मेरे हिसाब से अगर आपका कॉन्फिडेंस है तो क्यों है, वो सिर्फ इसीलिए कि आप ज्ञानी हैं. आपने इस समय को उसके ऊपर कैसे हावी होते हैं ये सीखा है, ना कि कोरोना को अपने ऊपर हावी होने दिया है. इफ पीपल इन जनरल एंड इंस्टीट्यूशंस ऑर्गेनाइजेशन एंड स्मॉल एंड मीडियम साइज बिजनेस इन पर्टिकुलर डू नॉट हैव कॉन्फिडेंस इन बेटर फ्यूचर, वी ऑल आर गेटिंग डूम्ड. मेरा बहुत मजबूती से मानना है कि हम जितने भी सेल्फ एम्प्लॉयड है, दुकानदार है, भले ही हमारे किराना चलता रहा, यानी सरकारी और तरकारी चलती रही, वो दो ही चीज थी जो दिखाई देती थी, मगर आज हम वो सब सेल्फ एम्प्लॉयड को लगना चाहिए कि आज थोड़ा सा सब्र किया है, रेजिलियंस लाना चाहिए हमें. इस हालात से समझौता करके थोड़ा देर वहीं बने रहना पड़ेगा. शायद यही हमारे लिए टेस्टिंग टाइम है, वरना हमारे लिए हमारा अंत, जो कि बहुत सारे लोगों का हो चुका है, वो शायद और लोगों का होगा. अब मैं ये बात डराने के लिए नहीं कह रहा हूं, मैं सिर्फ आपको इसलिए कह रहा हूं कि ये एक सच्चाई है. और माइंडफुलनेस ये कहता है लिव इन द मोमेंट, लिव इन द ब्रेथ. इसीलिए वी नो बोथ द कॉज एंड इफेक्ट. आपको याद होगा कि 1918 में स्पाइन फ्लू या स्पैनिश फ्लू नाम की एक चीज हुई थी, जो कि पेंडेमिक के रूप में उभरी थी. और उसके साथ उससे पहले आप 1347 या 51 की बात करें तो ब्लैक प्लेग हुआ था. अब इस साल जो हुआ है वो भी पेंडेमिक है, और इस बार हम ज्यादा बेहतर तरीके से टेक्नोलॉजिकली अवेयरनेस वाइज, इंटेलेक्ट वाइज, मे बी फाइटिंग स्पिरिट वाइज, हम लोग ज्यादा शायद एक तैयारी में है. और तैयार थे इसीलिए तो शायद वैक्सीनेशन हमने साल भर के अंदर में निकाल लिया, और कई सारे लोग, लाखों लोग, करोड़ों लोग वैक्सीनेशन ले चुके हैं, एटलीस्ट हिंदुस्तान में ले चुके हैं. बाकी देशों में भी ये वैक्सीनेशन का जो स्प्री है, ये जो मूवमेंट है, ये मूवमेंट चलता जा रहा है, और ज्यादा से ज्यादा लोग अब शायद वैक्सीनेटेड होने लगेंगे आने वाले दिनों में, क्योंकि नंबर ऑफ कंपनीज ज्यादा आने लगी है, प्रोडक्शन ज्यादा बढ़ रहा है, इसका प्रचार प्रसार. और मोस्ट इंपॉर्टेंट, यदि हम वैक्सीनेशन ले लेते हैं तो हम कैसे अपने आप को बचा सकते हैं? सिर्फ एक फ्लू होगा, कोरोना एक फ्लू से, फ्लू के अलावा और कुछ नहीं होगा. मगर मैं आपका ध्यान वहां दिलाना चाहता हूं कि 1347 के बाद में जो पेंडेमिक आया है वो 1918 में आया है, लेकिन उसके बाद उसे देर नहीं लगी है 2020 में या 2019 में इसकी शुरुआत होकर. यानी अब जब हम ह्यूमन काइंड, मैनकाइंड बहुत बहुत आगे बढ़ने की बात कर रहा है, हम लोग इंटेलेक्ट बन गए हैं, हम वाइस कहलाते हैं, हमारे विजडम पावर्स आ गए हैं, टेक्निकली हम साउंड हो गए हैं, हमने बहुत कुछ कर डाला, रिसर्च किया, साइंटिस्ट ने बहुत सारे वैक्सीनेशन निकाल लिए, प्रोटेक्टिव हो गए हम, बट अभी भी मैं ये कहता हूं कि ये शायद काफी नहीं है. वो इसीलिए कहता हूं क्योंकि मैं थोड़ी देर में आपको बताऊंगा, वो इसीलिए क्योंकि ब्लैक प्लेग और स्पैनिश फ्लू में काफी अंतर था, अब ये अंतर 100 साल का भी नहीं हो पा रहा है. सचेत कर रहा हूं आपको इस बात के लिए कि मैंने पहली बात की थी अपने सेहत को अच्छा रखने का. सेहत सिर्फ फिजिकल नहीं होती है, सेहत आपकी मेंटल भी होती है. तो हमें दोनों तरफ से तैयार रहना होगा और कॉन्फिडेंस दिखाना होगा, क्योंकि ये समय शायद रहे और दिनों तक, कुछ और दिनों तक, मगर ये परमानेंट नहीं रहेगा हमारे साथ. इसके साथ मैं ये भी बता दूं कि देयर आर लार्ज इंप्लिकेशंस ऑफ दिस पेंडेमिक. बड़े बड़े सेक्टर्स हैं जिनको बहुत ज्यादा पीड़ा सहनी पड़ रही है, वो है एनर्जी, एक्सपोर्ट, ऑटो, एंटरटेनमेंट एंड बैंकिंग सेक्टर. नाउ इसके बारे में भी बताऊंगा, बैंकिंग सेक्टर के बारे में, लेकिन बाकी तो आप स्वयं खुद
देख सकते हैं अपनी अपनी जगहों में, चाहे आप छोटी जगह रहते हैं या बड़ी जगह रहते हैं, आपने इंटरटेनमेंट नाम की चीज बिल्कुल नहीं देखी है, लेकिन आज आपके पास में स्मार्टफोन है, आज आप दुनिया भर में कुछ भी देख सकते हैं और देख रहे हैं आप। इंटरनेट एक ऐसा बूम है, ऐसा बूम है जो हमें शायद हमारे विचारधारा और हमारी बंदिशें, जहां हम रह रहे हैं, जिस तरह का हमारा आचरण है, शायद हम गांव में रहते हैं या डीप इंटीरियर में रहते हैं, लेकिन मैं नहीं सोचता हूं कि तालुका का एक व्यक्ति, एक स्टूडेंट, एक बड़े शहर के स्टूडेंट से कंपीट नहीं कर सकता, क्योंकि अब जमाना शायद सेल्फ रीड का आ गया है, सेल्फ अवेयरनेस का आ गया है, सेल्फ कंट्रोल का आ गया है, सेल्फ ड्रिवन का आ गया है। इसीलिए शायद हो सकता है एनर्जी, ऑटो, इंटरटेनमेंट को डिस्काउंट कर देता हूं, शायद एनर्जी, एक्सपोर्ट और ऑटो ये अब के लिए थोड़े से थम गए हैं, लेकिन ये डेफिनेटली आगे बढ़ेंगे। कैसे? ग्लोबल टैक्सेशन एक रेजिमेन डेफिनेटली नया लाने वाला है, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन अब शायद थोड़ा सा धीमा हो जाएगा, और इसके चलते बहुत सारे सेक्टर्स, स्पेशली बैंकिंग सेक्टर्स में जो दर होती है, जो क्या कहते हैं वो लेंडिंग रेट्स जिसे कहते हैं, वो लेंडिंग रेट्स शायद कम होंगे, और ऐसा मौका शायद सबको मिलेगा कि वो भी स्मॉल इंडस्ट्री से शुरुआत करें, सेल्फ एम्प्लॉयड हो जाए, स्टार्टअप आ जाए। इसीलिए मैं कहता हूं कि ये समय है रीइन्वेंट करने का अपने आप को, जहां पर हम देखते हैं कि इनोवेशन नाम की चीज शायद थोड़ी सी थम गई थी, या हम तैयार नहीं थे स्पैनिश फ्लू के बाद में कि हम क्या इनोवेट करें, लेकिन आज शायद हम वैक्सीनेशन लाकर अपने आप को, खुद को चौंका रहे हैं। वी कैन ऑलवेज से दैट वी वेर सो फास्ट इन डेवलपिंग दीज वैक्सीन्स, and we are developing it in a most rapid pace, so that the entire humankind, the entire globe is not affected beyond, right? Ab shayad har ek desh ka pradhanmantri institutional budgetary allocation karega, specially healthcare ke liye, jo ab tak nahi hota tha, ab tak sirf company driven hota tha, organization driven hota tha, lekin ab shayad ye country driven hoga, aur har country ka ek major mudda hoga, manifestation hoga ya manifest hoga। इसके अलावा हेल्थ इंश्योरेंस और टेलीमेडिसिन, जो कि बहुत ऑब्वियस है, वो डेफिनेटली बढ़ने वाली है। और इसी के साथ मैं ये भी कहना चाहता हूं कि लेंडिंग रेट्स, जो ब्याज दरें हैं जो आरबीआई करता है और बाकी बैंक करते हैं, मेरे ख्याल से ये भी काफी कम होगी, और इस वजह से ये कम होने के कारण ये बहुत लोग को मौका देगी कि आप अपना खुद का कुछ शुरू करें, जिसे स्टार्टअप कहते हैं। तो ये एक मौका है और कुछ नहीं है। अब मैं साफ उन बातों पे आना चाहता हूं जो कि कंसर्नोमीटर, जिस तरह से मेरा वो एक जीआईएफ ऊपर बता रहा है, और वो ये कहता है कि अगर इस वायरस को आपको डिफीट करना है, इफ यू वांट टू रियली किल दिस वायरस, यू नीड टू कम ओवर इट, यू नीड टू मेंटेन एटलीस्ट दैट प्रोटोकॉल, एसएमएस, सैनिटाइजेशन। एकमात्र सैनिटाइजेशन से आप अपने आप को देख रहे हैं कि आप बहुत सारे बीमारियों का शिकार नहीं हो रहे। Did you observe that आपके हाथ धोने से अकेले आप कितने सारे बीमारियों से दूर है? Normally आपको बहुत जल्दी कोल्ड आता था, normally आपको बहुत microbes हाथ से जो मुंह के अंदर जा रहे हैं उससे अलग अलग प्रकार की बीमारियां हो रही है, वो नहीं हो रही थी। क्यों? सिर्फ एक कारण से, क्योंकि आप अपना हैंड वॉश बहुत अच्छा करते थे। दूसरा, मास्क, ये मास्क की भी परिभाषा हमने डिजाइनर मास्क तक देख लिए, ये डिजाइनिंग का काम नहीं है, ये सिर्फ अपने आप को बचाना है। तो ट्रिपल फिल्टर मास्क ही काम आएगा आपके, जो, और वैक्सीनेशन के साथ अगर आप चलेंगे तो शायद ये आपको ज्यादा बेहतर फल देगा। तीसरा, मोस्ट इंपॉर्टेंट, सोशल डिस्टेंसिंग का क्या कर रहे हैं हम लोग? नोबडी इज फॉलोइंग दैट सोशल डिस्टेंसिंग। जब हमें कहा गया है कि 3 फीट दूर रहना है, तो 3 फीट का मतलब 3 फीट होता है, 1 फीट नहीं होता है। काश हम ये समझते, सिर्फ इसीलिए ये बात कह रहा हूं क्योंकि हम जितने जल्दी ये समझ जाए कि ये हमें खत्म करना है, हमें इंडिविजुअल्स को, ये कहानी किसी सरकार की नहीं है, हमारे समाज की नहीं है, ये किसी क्या कहते हैं आपके कॉरपोरेशन की नहीं है, ये सिर्फ एक इंडिविजुअल की कहानी है। वो जा रहा है बाहर, वो लेके आ रहा है वायरस, तो वो जाए बाहर और वैक्सीनेशन लेके आए, ये इससे अच्छी बात क्या होती है? लोग अब जानने लगे हैं, ये खुशी की बात है। बस दिस इज योर सिल्वर लाइनिंग। इसका मतलब ये है कहीं तो भी एक उम्मीद की किरण है हम सबके जीवन में। कैसे? बताता हूं। Once the cloud of uncertainty is past us, एक बार ये हम खत्म कर दें, economy will require new leaders।
आपको क्या लगता है कि अब पुराने लीडर्स जो थे जिन्होंने कुछ ऑफर करने का नहीं था, जो मंच पर नहीं आते थे, खुला नहीं आते थे, छिपके छिपके थे, चाहे वो पॉलिटिकल लीडर हो या फिर कोई और हो, उन सबको धक्का लगा है, चाहे फिर वो अंबानी क्यों ना हो, अंबानी जी अगर आप देखें तो फेसबुक से बात कर कर सिर्फ वो मर्जर के ही कितने करोड़ रुपए कमाए, क्यों कमा रहे हैं, क्यों मर्जिंग कर रहे हैं, क्योंकि लीडर्स को नई सोच चाहिए, चाहे फिर वो पुराने हो या नया हो, जो सोचेगा वो आगे बढ़ेगा नए प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, क्योंकि अभी प्रॉब्लम पुराने नहीं आने वाले, प्रॉब्लम पूरे नए प्रकार के आने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप अब तक अपने सेहत को मजाक में लेते थे, अब शायद आप नहीं लेंगे, अब शायद आप वही खाएंगे जो आपके सेहत को अच्छा लगेगा। यू कैनॉट डेयर टू ईट, यू कैनॉट अफोर्ड टू ईट एनीथिंग दैट कम्स योर वे। सो वी नीड न्यू प्रॉब्लम सॉल्वर्स, न्यू स्टोरी टेलर्स। मेरे बहुत अच्छे एक मित्र हैं जो शिवाजी महाराज पे बहुत अच्छा बोलते थे और उनकी बहुत अच्छी एक शिक्षा थी और वो हर जगह जाते थे, मगर अनफॉर्चुनेटली उनका देहांत हो गया, तो मेरे ख्याल से उनको रिप्लेस करने का स्कोप है, बहुत सारे लोगों को रिप्लेस करने का स्कोप है, और वो कौन करेगा, वो ये जो जनता है, ये जो बच्चे हैं जो मेरे को सुन रहे हैं, ये तमाम वो लोग जिनको ये अपील कर रहा है, वो नए लीडर्स बनेंगे, वो नए प्रॉब्लम सॉल्वर बनेंगे, वो नए स्टोरी टेलर बनेंगे। ये एक सिल्वर लाइनिंग है जो मैं आप सब तक पहुंचाना चाहता था। पीपल हु कैन इनोवेट। एक अभी हाल ही में एक स्टोरी मैं पढ़ रहा था जिसमें एक लड़के ने, छोटे गांव के एक लड़के ने अपने बाइक को मशीन निकाली पुरानी वाली, उसमें डाला एक बैटरी, एक कन्वर्टर, और उसको कंपैटिबल एक इंजन, अलग से इंजन नहीं बनाया उसने, सिर्फ एक कन्वर्टर डाला और उसको बनाया एक बैटरी बाइक। अब हम देख रहे हैं कि साइमल्टेनियसली इतनी सारी कंपनियां हैं जो बैटरी ड्रिवन कार यानी इलेक्ट्रिकल कार की बात कर रही हैं। अब समय आ गया है हर वो बच्चे का जिसको बाइक से प्यार है, जिसको मशीन से प्यार है, जिसको ऑटोमोबाइल से प्यार है, वो इनोवेशन की तरफ ध्यान दे और वो छोटा इनोवेशन लाए। ईंधन अब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया, क्योंकि 100 रुपए के ऊपर पेट्रोल की बात कर रहे हैं हम, 110 रुपए के आसपास हो जाता है। आप अपनी गाड़ी कितनी बार निकालोगे, निकाल रहे हो और बगैर वजह आप निकाल रहे हो, ये आपके लिए सही नहीं है शायद। फाइंड लूपहोल्स एंड शॉर्टकट्स, मे नॉट, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट शॉर्टकट्स मीनिंग के एक शॉर्टकट ले लिया आपने और फुल प्रोसेस की धज्जियां उड़ा दी। यू कैन टेक शॉर्टकट मीनिंग द गाय दैट आई हैव जस्ट कोटेड एज एन एग्जांपल, यानी उस लड़के ने ये सोचा कि इस मशीन को, इस इंजन को मैं रिप्लेस करके एक बैटरी और कन्वर्टर लगाता हूं, तो मेरी गाड़ी आज, हम बात कर रहे हैं 1 रुपए से भी कम प्रति किलोमीटर की, ऐसा होने वाला है, ऐसा हो रहा है। और अब अगर आपके बैटरी को चार्ज करने के लिए 6 घंटा और 12 घंटा लगता है, आपकी गाड़ी अगर मान लो 100 किलोमीटर 300 किलोमीटर चल रही है, 300 किलोमीटर का एक छोटा उदाहरण बताता हूं, उसके लिए आपको बैटरी रिचार्ज करनी पड़ती है इलेक्ट्रिकल व्हीकल की कम से कम 6 और 12 घंटे। लेकिन चाइना अगर चुपचाप नहीं बैठा है, चाइना ने एक नया इजाद किया है कि मात्र आधे घंटे में आप अपनी गाड़ी 1000 किलोमीटर तक चला सकते हैं। अब मैं ये बात इस मन से इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैं ये जानता हूं कि मेरे हर बच्चे जो मेरे को सुन रहा है, चाहे फिर वो मेरे ऑनलाइन यूट्यूब पे हो या फिर इस मंच पर हो, मैं साफ जाहिर करना चाहता हूं कि जगह है आपके इनोवेशन के लिए, आपके शॉर्टकट के लिए। एक इंडिजिनियस इंजन बनाओ, एक इंडिजिनियस थॉट बनाओ और छा जाओ, इंथ्राल अ क्राउड एंड कम अप विद बेटर, चीपर एंड फास्टर सॉल्यूशंस मोर क्विकली। दैट इज प्रिसाइसली व्हाट आई एम हिंटिंग टू, राइट? एंड आई होप मेरी जिस जज्बात के साथ मैं ये बात कह रहा हूं, वो कोई ना कोई तो सुनेगा और कोई ना कोई तो वहां एक नया लीडर इमर्ज होगा, एक इनोवेटर आएगा, एक डिस्कवरी वाला बंदा आएगा या बंदी आएगी। आई एम वेरी श्योर ऑफ इट। वी नीड पीपल हु कैन इंस्पायर। हमें चाहिए प्रोत्साहन चाहिए, मगर प्रोत्साहन बाहर से कैसे आएगा? बाहर से आएगा तो रोज जरूरत पड़ेगी, हमें चाहिए कि प्रोत्साहन अंदर से आए, इनसाइड आउट आए। तो इनसाइड आउट आने के लिए आपको खुद में इंडल्ज होना पड़ेगा, और वो इंडल्जेंस एक्सप्लोरेशन के नाम पर इंडल्जेंस आपको करना पड़ता है। आपको ये मालूम है कि मेल्या शिवाय स्वर्ग दिसत नाही, असा एक मन आहे मराठी मध्ये, आहे ना? अब इस मन का क्या मतलब है? सिंपल है, अगर मैं नहीं करूंगा तो मेरे को नहीं मिलेगा। चीजें सोच कर नहीं होती है, शुरुआत सोच से होती है लेकिन करने से होती है। वही मैं आप सबको एक तरह से सचेत कर रहा हूं, सेंसिटाइज कर रहा हूं। पीपल हु कैन गिव होप, पीपल हु कैन डिलीवर। आई थिंक मेरे लिए सबसे बड़ा होप एक इंसान था, नवीन शर्मा, जो इंदौर में बैठा है और वो समाज सेवक है।
मेरी भांजी वहां पर कोरोना से पीड़ित थी और डॉक्टर ने कहा कि इसे एडमिट करना पड़ेगा, और हमने सेकंड थॉट लिया तो कहा कि ये घर पे इलाज हो सकता है प्रोवाइडेड इस बच्ची को हम एक ऑक्सीजन सिलेंडर दे दें, और वो एक इंजेक्शन है, आप सबने उसका नाम सुना होगा, क्या नाम था वो इंजेक्शन का, वो इंजेक्शन मिल जाए घर पे तो बच्ची बच सकती है। नवीन शर्मा वॉज द ओनली मैन, वी हैपन टू अप्रोच हिम, वो इंडोर में, यस यस जेंटलमैन राम डेसिविर, यू आर राइट। अब इस इंजेक्शन का हमने जुगाड़ कर लिया नवीन शर्मा जी से, ऑक्सीजन सिलेंडर आ गया, लेकिन हमें एक डॉक्टर की जरूरत थी और डॉक्टर नहीं मिल रहे थे। मेरी खुद की भतीजी डॉक्टर है लेकिन वो ग्वालियर में सर्व कर रही थी, और इसी बीच में नवीन शर्मा ने हमें हर बार जो रेमडेसिविर इंजेक्शन था वो इंजेक्शन हमें बराबर लाके दिया। वो एक समाज सेवक था, अगर वो ये कर सकता, वो डॉक्टर भी नहीं था, वो अथॉरिटी भी नहीं था, वो मात्र एक इंसान था जो समाज की सेवा कर रहा था, और इसीलिए मैं कृतज्ञ हूं नवीन शर्मा जी के लिए जिन्होंने एक उम्मीद दी, एक आम आदमी ये काम कर सकता है तो फिर हम तो पढ़ रहे हैं, हमारे इर्द गिर्द सिर्फ वो माहौल है जहां पर हम सिर्फ अच्छा देख सकते हैं। वी डोंट नीड ईच ऑफ अस, एवरी वन ऑफ अस डू नॉट नीड एलन मस्क और मैरीकॉम फॉर द रिस्पेक्टिव फील्ड। वो मशहूर है, मैरीकॉम अभी लीड कर रही थी, आप सबको मालूम है कि मैरीकॉम और मनप्रीत सिंह ये दो व्यक्ति है जिन्होंने इंडिया का फ्लैग वहां टोक्यो ओलंपिक में लहराया, और बड़े गर्व की बात है कि जब भी मैं मैरीकॉम जी को एक फोटो में देखता था उनके सोशल मीडिया में तो वो खाने से पहले प्रार्थना करती थी, इतने रेजिलिएंट हो गए हम कि आज जी रहे हैं, तो आज हमें भगवान को धन्यवाद देना चाहिए और वैसे ही बनना चाहिए। तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि एलन मस्क बनो या फिर आप मैरीकॉम बनो, आप जो बनना चाहते हैं बनिए, लेकिन सपने ऊंचे रखिए, जैसे कि अब्दुल कलाम जी कहते हैं। आप कोई भी फील्ड में जा सकते हैं, जरूरी नहीं कि इन्हीं की फील्ड में जाना है आपको, आप इंस्पायर हो सकते हैं इनसे, लेकिन आप कीजिए वो जो आप कर सकते हैं, जो आपकी काबिलियत है, जो आप अपने आप में ढूंढ रहे हैं। इन द शॉर्ट टर्म ऑल वी नीड इज टू इंश्योर दैट व्हेन वी एज अ प्रोफेशनल डू 1+1 इट शुड नॉट बी ओनली 2, इट हैज टू बी मोर देन 2। यही है आज का अर्थमैटिक्स, अगर हम ये कर पाते हैं, और शॉर्टकट जब मैं कह रहा था वो इससे है, प्रोसेस को बाईपास नहीं कर सकते हम, प्रोसेस जो लगती है वो लगती है, खाना आपको खाना है और पचाना है, राइट, ये तो लगेगा, जीना है तो सांस लेना है, बेसिक क्रिया जो आप करते हैं वो तो करना है साहब। नाउ व्हाइल वन वे टू अचीव दिस इज मे बी अपग्रेड, न्यू स्किल्स लाइए, और यही मौका है क्योंकि अब शायद स्कूल नहीं जा रहे हम, कॉलेज नहीं जा रहे हम, हमारा आने जाने का समय बच रहा है, हम ऑनलाइन में है, ऑनलाइन में बच्चे पढ़ रहे हैं नहीं पढ़ रहे हैं ये एक बहुत बड़ा प्रश्न है। एजुकेशन का सीरियसनेस डेफिनेटली नीचे गया, क्योंकि मैं पिछले मई 18, 2020 से जब ऑफिस जा रहा हूं, और आज तक मैंने 15,000 से ज्यादा बच्चे टच किए हैं अपने ट्रेनिंग से, मैं दावे के साथ बोल सकता हूं कि जो आधार है शिक्षा का वो आधार कहीं ना कहीं फिसला है नीचे, और इस आधार को यदि बच्चे दूसरी तरफ देखें तो उनके पास समय था कुछ और करने का, जैसे अपने सेहत का ध्यान देने का। आप अब तक एक्सरसाइज नहीं करते थे क्या, आपने किया क्या? अब ऑनलाइन में जितनी भी फीस आ रही है नए स्किल्स की, टेक्निकल स्किल्स हो या फिर आपके कोई भी कौशल जो आप सीखना चाहते हैं, वो फीस कम हुई है, हर चीज कम हुई है। मैंने खुद ने 10 सर्टिफिकेट किए हैं और मात्र 2 महीने में किए, और आज मैं वो अपग्रेडेशन की बात कर रहा हूं, क्यों? क्योंकि मैं जानता हूं आप भी कर सकते हैं, कोई भी कर सकता है। आइए मैं आपको 10 विषय में ऐसी बात बताता हूं कि कोरोना है और जाएगा, लेकिन इसके बाद की जो कहानी है वो आज अगर आप समझ जाए तो मेरे ख्याल से आपके जीवन में भी उतना ही उत्साह रहेगा जैसे कि मैं आज इस मंच से कह रहा हूं। हालांकि मैंने भी अपने परिवार में मेरे ब्रदर इन लॉ को खोया है, मैंने अपने दोस्तों को खोया है, लेकिन मैं उनके खोने से आज भी उतना ही पॉजिटिव हूं, सकारात्मक सोचता हूं कि इस दुनिया में शायद अब हमारी जरूरत है, अब फ्यूचर को देखना है, क्योंकि जो बच गया, जो आज सांस ले रहा है, उसके लिए शायद आपके टेस्ट को क्यूरेट करना पड़ेगा। वी मस्ट हैव कम अक्रॉस अ टोबैको, आई शुड नॉट बी प्रमोटिंग इट, बट मैं इसकी अच्छाई देख रहा हूं, इसीलिए मैं अपने आप को पॉजिटिव कहता हूं। स्वाद बड़ी चीज है साहब, टेस्ट इज अ बिग डील। नाउ नो ट्रू वर्ड्स वर एवर सेड इन एडवर्टाइजिंग,
उस एडवर्टाइजिंग में ऐसा कुछ नहीं कहा गया था, लेकिन उसका पर्याय ये था, उसका मतलब ये था। तो अपने टेस्ट को क्यूरेट कीजिए, जिस तरह से एक क्यूरेटर होता है क्रिकेट के मैदान का, एक क्यूरेटर होता है जो म्यूजियम में हमें पाया जाता है, वो क्या करता है, इन लोगों का काम क्या रहता है, परत निकालना। ये परत को निकालिए, अपने जीभ के टेस्ट को बढ़ाइए, स्वाद में ऐसी चीज लाइए जो सेहत को लगने वाला है। व्हाइल यू आर फ्री, हैव अ डीपर लुक एट सम ऑफ द ग्रेटेस्ट आर्टवर्क ऑनलाइन। इट इज योर टाइम टू सिट बैक एंड अप्रिशिएट द फाइनेस्ट इन ह्यूमन एंडेवर्स। हम में से कितने लोग हैं जिन्होंने इस पेंडेमिक टाइम को एक अपॉर्चुनिटी, एक मौका देखा, और इस मौके से हम बने हैं। कैसे बने हैं? हमने अपने YouTube को चालू किया, हमने बहुत सारे कुकरी शोज देखे, घर में नया स्वाद लाने की कोशिश की, नए आयाम ढूंढे। हम शायद गिटार नहीं बजाते थे, हम गिटार बजाना चालू किया। हमने डांस नहीं करते थे, हमने डांस किया है। हमने नए आर्ट फॉर्म को जन्म दिया है, यानी कला और कौशल, ये दोनों चीज पे हमने मेहनत की है अब तक, और वो सिर्फ इसीलिए क्योंकि हमारे पास समय था। हमारे पास समय था शायद कि कहीं किसी को देखे और वहां से प्रोत्साहन ले। वो प्रोत्साहन आज भी हमारे अंदर है, मगर उस प्रोत्साहन को एक शेप, एक दिशा और शायद शार्पन करने की जरूरत है। इसीलिए ये मेरा आग्रह है आपसे कि आप शायद अब सोचेंगे और करेंगे। इसके अलावा मैं ये भी कहना चाहता हूं कि आपने अपोलो मिशन के बारे में सुना होगा। अपोलो 11 एक ऐसा मिशन था जहां पर एल्ड्रिन, नील आर्मस्ट्रांग एंड एल्ड्रिन कैप्टन हुआ करते थे। और अगर आप उसकी कला को देखेंगे तो आप पाएंगे कि कला बड़ा कलात्मक था। अपोलो मिशन 11 बड़ा कलात्मक था, एक टाइम लैग था, जिस तरह से हमें साइंस ने बताया है और जो हम जानते हैं। आपने सबने देखा होगा कि पहला जब आवाज आई, पहली आवाज आई थी कैप्टन को, जो ऑल्ड्रिन थे, ऑल्ड्रिन को स्टेप डाउन करना था, स्टेप ऑन द मून, लेकिन वो टाइम लैग में और सोच में वो रह गए। और जब दूसरा संदेश आता है टाइम लैग के बाद में, नील आर्मस्ट्रांग देखते सुनते हैं, वो तुरंत स्टेप डाउन करते हैं। और इसीलिए को पायलट या को कैप्टन होने के बावजूद नील आर्मस्ट्रांग याद रहते हैं इतिहास में कि ही वाज़ द फर्स्ट जेंटलमैन टू स्टेप ऑन मून, व्हेरेस ऑल्ड्रिन बीइंग कैप्टन नोबडी थिंक्स अबाउट इट एक्सेप्ट व्हेन वी टॉक यू नो बोथ ऑफ देम टुगेदर इन द कॉन्टेक्स्ट, राइट। सो दिस इज व्हाट इट इज, अपॉर्चुनिटी है। उसकी कला और उसके कलात्मक भाव को समझ कर जम कीजिए, कीजिए कार्य कीजिए। देयर इज एन आर्ट इन टेस्ला डिसाइडिंग टू लॉन्च अ रोडस्टार एज देयर फर्स्ट प्रोडक्ट। टेस्ला हम सब जानते हैं, एलन मस्क का भी नाम लिया था मैंने, वो पहले व्यक्ति हैं जो मार्स में जाने की बात कर रहे हैं, वहां कॉलोनी बनाने की बात कर रहे हैं। हो सकता कि आपके इस जिस तालुका प्लेस से आप बिलोंग करते हैं, जिस शहर पे आप रहते हैं, उस शहर से आपका भी बहुत बड़ा ज्ञान अगर साइंस में है तो आपको भी टेस्ला और मार्स में जाने का मौका मिलेगा। लेकिन इस लॉन्च व्हीकल को बनाने वाले रिचर्ड ब्रांसन, वो भी कहीं पीछे नहीं है, वो भी दिशा बना रहे हैं। तो हर एक फॉर्म में एक आर्ट होता है, एक कला होती है, उस कला को पहचानना सीखिए आप। दिस आर्ट हिडन इन हाउ द कीपैड ऑन योर मोबाइल फोन वर्क्स। हम सब स्मार्टफोन को अच्छे से जानते हैं, हम अच्छे से सीख रहे हैं, और हमें मालूम है बहुत सारे फीचर्स तो हम बच्चों से सीखते हैं क्योंकि उनको उसकी कला के बारे में मालूम है कि इसको किस तरह से इंस्टॉल कैसे किया जाता है, इसको यूज कैसे किया जाता है, इसका दूसरा यूज क्या है, इसके यूजेज और क्या है, एडॉन्स क्या है, ये हमें कौन बताता है? वो कीपैड जिसे वो बच्चा चला रहा है, और वो बच्चा जो शायद इससे बाहर जाके कुछ अच्छा कर सकता है। हो सकता है एक सस्ता मोबाइल बनाए, हो सकता कुछ ऐसा भी बनाए जो शायद टीवी को रिप्लेस कर ले, हो सकता कुछ ऐसा बनाए जो टीवी, फोन, रेडियो सबको रिप्लेस कर ले। और ये तत्पर इस पर काम हो रहा है, सिर्फ हमारे जग में नहीं हो रहा है, एब्सोल्युटली बेटा, सिर्फ हम नहीं सोच रहे हैं लेकिन काम तो हो रहा है। ये दुनिया हमारे आंख बंद करने से अंधेरा नहीं होता है या रात नहीं हो कहलाती है, आपको अपनी आंख खोलना पड़ेगा। क्यूरेट टेस्ट, ये मेरा आप सबसे कहना है, अपने टेस्ट को क्यूरेट कीजिए और बदलने की कोशिश कर सकते तो कीजिएगा। द आर्ट ऑफन इज द डिफरेंस बिटवीन अन एब्सोल्यूटली। देखिए आप सक्सेस तो पा लेंगे साहब, और सक्सेस पाने से पहले आपको बहुत बार फेल होना पड़ेगा, और ये रेगुलर फेलियर एक्चुअली ऑपोजिट ऑफ सक्सेस नहीं है फेलियर। मेरे हिसाब से फेलियर इज अ पार्ट, इंटीग्रल पार्ट ऑफ सक्सेस। तो आप ऐसा कहते हैं, एक शायर ने बहुत खूब कहा है कि मंजिल मिलेगी भटक कर ही सही,
गुमराह तो वह हुए हैं जो अब तक घर से निकले ही नहीं। तो मेरा आप सबसे एक ही आग्रह है कि यदि आप घर से निकलेंगे नहीं तो आप धूल धक्का धूप और धोखा ये कभी नहीं सहेंगे, और यही कहीं तो भी फेलियर के बीच में आपका सक्सेस है। तो अपने टेस्ट को पहचानिए, अपने टेस्ट को क्यूरेट कीजिए, नाउ इज द टाइम। आप थोड़ा सा थम जाइए और सोचिए करना क्या है, और फिर आप जब शुरुआत करेंगे तो आप अपने आप में ही पहचानने लगेंगे कि आपके पास कुछ है, आज कुछ है करने के लिए जो शायद फ्यूचरिस्टिक है, और उसी को पकड़ के चलिएगा आप जब तक आप चल सकते हैं, हिम्मत बांधकर और दृढ़ निश्चितता के साथ। तो मेरा मानना है कि आप डेफिनेटली अपनी मंजिल पाएंगे, इट्स अ मैटर ऑफ टाइम। नाउ द सेकंड पॉइंट दैट आई वांट टू ऐड इज रीड। आई डोंट नो आप इससे सहमत है कि नहीं, लेकिन मैं इससे बहुत ज्यादा सहमत हूं, क्योंकि मैं अपने कॉलेज डेज में जब 11th में गया था तब मैंने नॉवेल पढ़े, बहुत सारे नॉवेल पढ़े, और उन नॉवेल में मैंने सिडनी शेल्डन पढ़ा, इरविन वॉलिस पढ़ा, और हेरल्ड रॉबिन्स पढ़ा, और मिल्स एंड बून्स पढ़ा, बहुत सारे, क्योंकि वो एज ही ऐसा था जब हम लोग थोड़े से रोमांटिक सोचते थे, है ना, और रोमांस को जिंदा रखना चाहते थे, और वो एज ही बड़ा ब्रिटल एज होता है। तो रीडिंग हैबिट मेरी तब से थी, फिर मेरी मैगजीन में आई, मैगजीन के बाद में मैंने ऑलमोस्ट खो दिया था अंटिल पेंडेमिक हैपेंड। 20 मार्च 2020 से हमने हमारा वर्क फ्रॉम होम शुरू किया, और वर्क फ्रॉम होम में करते करते हमने ये रीडिंग हैबिट को इतना उजागर किया कि आज मैं ये कह सकता हूँ कि मेरे पास बहुत सारा रिसर्च मटेरियल है, बहुत सारे प्लेटफॉर्म को जानता हूँ जहां पर बेहतरीन नॉलेज की एक एक प्रवाह है, बह रहा है। आपको सिर्फ समेटना है आपके लिए क्या है, आपकी रुचि के हिसाब से आप उसे समेटिए, अपने आप में डालिए, पर्सनालिटी में, और देखिए कि आप कहां जाते हैं। रीडिंग एक अननेचुरल स्किल है साहब। आप जिस तरह से लिसनिंग और स्पीकिंग करते हैं रोज, उस तरह से रोज आप रीड नहीं करते। और मेरे पास तो एक सर्वे है जो कहता है कि रीड बच्चे अमूमन 54% स्टैटिस्टिक्स कहता है कि बच्चे रीड इसीलिए करते हैं क्योंकि उनके एग्जाम में उनको वो काम आता है, बाकी 46% बच्चों को तो पसंद ही नहीं है रीड करना। और रीडिंग से, क्योंकि वो अननेचुरल है, रोज नहीं किया जाता है, ये क्रिया रोज नहीं की जाती है, इसीलिए इस क्रिया को मेहनत लगती है। यू नीड टू फॉर्म अ गुड हैबिट, एंड गुड हैबिट takes time. Reading doesn't happen naturally, and the second thing doesn't happen naturally, and that is writing. So two not so natural skills, we need to convert them as natural skills. मैं बताता हूँ उसके फायदे क्या है, मैं अपने फायदे बताता हूँ, फिर बताता हूँ कि इस स्लाइड में जो मैंने रखा है आपके लिए वो क्या है। Read anything that you like. बहुत कुछ है, ज्ञान का प्रचार प्रसार इस तरह से बह रहा है कि आपको जो पसंद है उस पर हाथ रखिए आप। दूसरा, रीडिंग इज द चीपेस्ट फॉर्म ऑफ टाइम ट्रैवल। पता नहीं आप ये बात समझ रहे कि नहीं, मगर मैं गांधी जी के अगर एरा में जाना चाहता हूं तो मैं ये रीड करके ही जा सकता हूं। मैं एडॉल्फ हिटलर के अगर टाइम पे जाना चाहता हूं तो रीड करके जा सकता हूं। मैं अगर वो शताब्दी में जाना चाहता हूं जहां पर जुडाइज्म जस्ट आया था, उससे पहले मानव जाति जिंदा थी, और उससे पहले क्या पता हमारा ये जो इंडस वैली सिविलाइजेशन था वो था कि नहीं था। लेकिन जुडाइज्म से क्रिश्चियनिटी के कुछ पार्ट में, फिर मुस्लिम्स, एंड देन देयर वाज द अदर पार्ट ऑफ द वर्ल्ड गेटिंग एक्सप्लोर्ड इन टर्म्स ऑफ इंडिया। कहानी वहां भी है, कहानी वहां की भी है, जब आपको समझ में आता है कि औरतों, मतलब फेमिनिज्म मेरे लिए कॉन्सेप्ट है, मैं नहीं समझता ये कभी एग्जिस्ट करता, क्योंकि महिलाओं ने उस समय में जब मक्का मदीना की पहचान भी नहीं हुई थी, जब उससे पहले कई सारे औरतों ने राज किया है, मर्दों पे राज किया है, और इस बात को मैं बड़े सरलता से, सहजता से मर्द होने के बावजूद ये कह सकता हूं कि आज भी 54% अगेन द सेम परसेंटेज महिला है जो शुरुआत तो करती है अपने करियर से, अनफॉर्चुनेटली वो आगे नहीं बढ़ पाती है क्योंकि उनका फैमिली रीजन होता है। मैं सिर्फ आपको एक बात ध्यान दिलाना चाहता हूं कि सबसे आसान, सबसे सस्ता तरीका रीडिंग है, जो आपको दूसरे टाइम जोन्स पे लेके जाता है, और उम्मीद करता हूं कि रीडिंग से आपको सिर्फ अलग अलग जगह जाके उनकी अच्छाई, नुआंसेस सीखने का मौका मिलेगा। द मोस्ट कॉस्ट इफेक्टिव वे टू हैव अ डायरेक्ट वन टू वन विद द बेस्ट माइंड्स ऑफ आवर टाइम्स एंड हिस्ट्री। आप, मैं कहता हूं ट्रायंगल थ्योरी है मेरी, उसमें वो थ्योरी क्या कहती है, बहुत सारे वीडियोज है मेरे चैनल में, यदि आप जाएंगे तो बहुत सारे वीडियोज पाएंगे जो ट्रायंगल थ्योरी की बात करते हैं। वो कहते हैं तीन सच है, एक सच जो आप कह रहे हैं, एक सच जो मैं कह रहा हूं, और एक सच जो वाकई में सच है। इसीलिए मैं कहता हूं कि वो सच को जानने के लिए आपको रीड करना पड़ेगा।
और रीड करने से ही आपको मालूम पड़ेगा, तब आपका विजडम आएगा, विवेक बुद्धि आएगी, विवेक शक्ति आएगी पहचानने में कि क्या सही है और क्या गलत है। इक्वानिमिटी, इक्वानिमस एक बहुत अच्छा शब्द है अंग्रेजी में, उसका मतलब भी यही है। रीडिंग इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट बिकॉज इट टीचेस यू हाउ टू पुट योर ओन आइडियाज अक्रॉस, हाउ टू टेल अ स्टोरी। आज मैं आपके सामने हूं, एक साल पहले इतने मौके नहीं मिलते थे मेरे को, अब मैं क्यों इतने मौके पा रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि शायद मैंने अपने YouTube वीडियो से इतने स्किल सेट्स पे काम कर लिया है कि शायद ही हिंदुस्तान में कोई दूसरा आदमी ये बोल सकता है, इतने स्किल सेट्स पे क्यों काम कर रहे हैं। NSDC, डिजिटल इंडिया, स्किल इंडिया, हम सब बात कर रहे हैं लेकिन इस पे कोई सोचे भी तो। मैं एकमात्र ऐसा बंदा हूं जो नागपुर में बैठा हूं और बहुत सारे लोगों के दुनिया मतलब वर्ल्ड को छू रहा हूं, उनके जिंदगी में छू रहा हूं, सिर्फ इसलिए क्योंकि मेरे पास एक मंत्र है, एम्प्लॉयबिलिटी, यानी इंसान को काम करना आना चाहिए, पहली नौकरी पाना चाहिए नहीं, इंसान को नौकरी मिलते रहना चाहिए, उसके कला और कौशल में दम होना चाहिए। यह मैंने सिर्फ पाया है रीडिंग से। द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्किल विच इज ऑलमोस्ट नेवर टॉट इन आवर स्कूल्स, रीडिंग कभी सिखाते नहीं है साहब, हमेशा स्कूल कॉलेजेस में कहते हैं कि पढ़ लेना ये एग्जाम में काम आएगा, पढ़ लेना तुम्हारे काम आएगा, पढ़ लेना ये तुम्हें ज्ञान देगा, पढ़ लेना क्योंकि ये तुम्हें नया आयाम देगा। ऐसा क्यों नहीं कहते, ऐसा क्यों नहीं पढ़ाते और ऐसा क्यों नहीं पढ़ते हम? आज स्टूडेंट बंधा हुआ नहीं है, दे कैन नॉट बी एनी स्टूडेंट हु कैन क्लेम यू नो स्टैंडिंग अप एंड से दैट सर वी आर नॉट टॉट। नो, यू आर इन द मोस्ट एडवेंट वर्ल्ड ऑफ टेक्नोलॉजी, द इंटरनेट, मेक यूज ऑफ इट, डोंट मिस यूज इट, दैट्स व्हाट माय पॉइंट इज। अ स्किल विच यू नीड टू कन्विंस योर फ्यूचर एम्प्लॉयर्स, इन्वेस्ट इन योर नॉलेज, इन्वेस्ट इन योर रीडिंग, because reading may be a not so natural skill, if you read you will become wise। see hum log mindfulness ki baat karte hain, engineers ki baat karte hain, cement road banane ki baat karte hain, 100 saal tikne ki baat karte hain, magar aapko malum hai sachchai kya hai, is cement road pe sabse zyada aaj durghatnaen ho rahe hain, kyun? kyunki hame ye padhaya nahi gaya hai ki hawa ka jo tapman hai us tyre mein, wo tapman aur hawa कि जो मात्रा है जिसे PSI कहते हैं वो 25 होना चाहिए अगर आप लॉन्ग रूट पे जा रहे हैं तो। और क्यों? क्योंकि हवा फैलता है, टायर बड़े हो जाते हैं आपके घर्षण से और उसका टेम्परेचर बढ़ता है और उस टेम्परेचर के बढ़ने से आपका टायर बस्ट होता है और टायर बस्ट से कई सारे एक्सीडेंट्स होते हैं। क्यों चंडीगढ़ द मोस्ट प्लान सिटी आज फ्लड से गुजर रहा है? पिछले 3 साल में आपने देखा है वाटर लॉगिंग कितना होता है। तो माइंडफुलनेस ये नहीं कहता मेरे लिए कि आप टेक्नोलॉजी का हेल्प लेके आगे जाओ, जैसे रणछोड़दास जी 3 इडियट में कहते थे, क्या कहते थे कि ज्ञान तो हर जगह बढ़ रहा है लेकिन मशीन की परिभाषा समझिए जो इंसान का काम आसान कर दे, इंसान पे ना बैठे। उम्मीद करता हूं कि इस पॉइंट से आपको रीडिंग का कुछ तो मतलब मिला होगा। इतना रीड कर लिया मैंने भी कि मैं अब बोल सकता हूं, हालांकि मैं हमेशा बोलता हूं मैं शायद 2-3 महीना और पीछे हूं, लेकिन एक किताब जो लिख ली है मैंने, अब शायद मैं प्रोफेसर नहीं कहलाऊंगा, शायद मैं ऑथर भी कहलाऊंगा। और वो सिर्फ इसीलिए, कभी मैंने सोचा नहीं था कि पेंडेमिक ये अपॉर्चुनिटी देगा कि मैं अपनी खुद की किताब लिखूं, एक ऑथर के रूप में पहचाना जाऊं। मैं एक स्किल्ड इन्फ्लुएंसर हूं लेकिन मैं ऑथर के रूप में भी पहचाना जाऊंगा जब मेरी किताब आएगी, और वो किताब एम्प्लॉयबिलिटी पे है, यानी गेट हायर्ड एंड स्टे हायर्ड, ये है इसका पंचलाइन। आइए मैं तीसरी ऐसी एक धारणा आप तक पहुंचाना चाहता हूं। इस टाइम पर जब ये पेंडेमिक चल रहा था, वी नो द मोस्ट हैप्पीएस्ट लॉट वाज हु? द मोस्ट हैप्पीएस्ट वाज द पर्सन हु वाज हैविंग अ रूटीन, जिसके पास अपना एक काम था, एजेंडा था, वो रूटीन था, वो सुबह जाता था, शाम को आता था, उसके पास में 2 रोटी थी खाने की, उसके पास अपना परिवार था, वो अपने परिवार का देखभाल कर रहा था, उसकी नौकरी थी और वो बड़े सुख चैन से एक नींद तो भी ले पाता था। कई लोग थे जो घर पे थे, उनको कुछ भी हानि नहीं हुआ, वो बाहर नहीं निकले, लेकिन पैसों के अभाव ने उन्हें कमजोर किया, मानसिक त्रासदी ने उन्हें कमजोर किया। तो रूटीन वो चीज है जो जिसके पास था शायद वो व्यक्ति सबसे ज्यादा खुश था और वही खुश रहेगा। अपने लिए एक रूटीन बनाइए, जैसे वो GIF बता रहा है कि धूप हो, छांव हो और बरसात हो, या फिर लोग हो, आपका पेट हो, आपका लैपटॉप आपके सामने है, एक चीज है आपका लैपटॉप, काम आपके सामने, एक रूटीन फिक्स कीजिए साहब।
आप दिन के 24 घंटे में 8 घंटा सो सकते हैं मैक्सिमम, उसके अलावा आप क्या कर रहे हैं? अंदर झांकी और ये सवाल का जवाब स्वयं दीजिए. जनरली स्पीकिंग द डिफरेंस बिटवीन अ सक्सेसफुल पर्सन एंड ऑल्सो रैन इज सेल्फ डिसिप्लिन. जो बहुत सक्सेसफुल है और जो नहीं है उसमें फर्क सिर्फ एक ही है सर, सेल्फ डिसिप्लिन का. अगर आपको करना है तो करना है, अगर आपको 8 घंटे सोना है तो 8 घंटे सोना है, वो निश्चित है. खाना खाने का समय निश्चित है, बाकी समय क्यों नहीं निश्चित है साहब? रूटीन बनाइए. काउंटलेस स्टडीज लाइक द फेमस मार्शमेलो टेस्ट. अगर आप मार्शमेलो टेस्ट अगर दीजिएगा, है ये इंटरनेट पे जाइए और ऐसी चीज पे एक्सपेरिमेंट कीजिए, क्योंकि मेरा मानना है कि मार्शमेलो टेस्ट आपको सेल्फ कंट्रोल बताता है ना. सेल्फ कंट्रोल रहना बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी वो ये बताता है कि आप अगर भूख प्यास थोड़ा दर्द सह सकते हैं तो कोई बड़ी बात नहीं, और ये पेंडेमिक ने हमें सिखाया है. तो आपके रूटीन के साथ में आपको मार्शमेलो टेस्ट भी एक लेना चाहिए, जरूर ये शब्द को याद रखिएगा और एक टेस्ट जरूर लीजिएगा. मेरा मानना है एक बेसिक रूटीन लाइफ में लाइए, टाइम को वैल्यू कीजिए. अगर आप अपने घर में सीमित है, एक आपको बांध दिया गया है, इस बंधे इन्वायरमेंट में कुछ अच्छा कर सकते हैं तो करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि वो नहीं करेंगे तो शायद अब कॉम्पिटिटिवनेस इतना आ गया है कि जब कंपनियों को बोला गया कि आप अपने कर्मचारी को कम करो क्योंकि आपके पास पैसे नहीं है, पगार नहीं है देने के लिए, तो क्या किया कंपनी ने सबसे पहले उन लोगों को निकाला जो लीस्ट अडेप्टेबल थे, जो लीस्ट फ्लेक्सिबल थे, जिनके कला और कौशल में धार नहीं थी. और ये समय जब अब हम सीख चुके हैं कि ऐसा भी हुआ है, ऑर्गेनाइजेशन ने लोगों को बिठाया है, क्यों ना हम भी अपने पैनापन को बनाएं, उस कौशल को और निखारे. अगर मैं न्यूज रीडिंग नहीं करता था, मैंने न्यूज रीडिंग की, मैं वॉइस ओवर करता था, इस बार मेरे को वॉइस ओवर नहीं मिला. मैं गाने गाता हूं, एक प्रोफेशनल सिंगर भी हूं साथ में, मेरे को सिंगिंग की अपॉर्चुनिटी नहीं मिले, लेकिन मैंने FB लाइव पे आया, मैं अपने चैनल पे भी कभी कभी गाता हूं. तो जो कुछ आप कर सकते थे आपने करने की कोशिश की, और इसी वजह से आप सर्वाइव हो रहे. आप लिखते थे, वो लिखने की अचानक से एक दिन में आप लिखना नहीं शुरू कर सकते, आप रीड करते हैं तो लिखना आएगा, आप रीड करते हैं तो आपको और अच्छा बोलना आएगा. और ऐसा पाया गया है कि मॉडर्न टाइम में 9 में से 10 लोगों को प्रमोशन इसलिए नहीं मिलता है क्योंकि वो अच्छा बोलते नहीं है, और अच्छा बोल लेते हैं तो अच्छा लिखते नहीं. ध्यान रखिएगा ये दो बातों पर, एक रूटीन, एक डिसिप्लिन जरूर अपने अपने जीवन काल में लाइए, अपने रोजमर्रा के जिंदगी में लाइए. हॉबी क्या होती है? आपका शौक, वो शौक जो आप खाली समय पे बिताते हैं और आपको उस यू डिराइव हैप्पीनेस फ्रॉम इट, आपको खुशी मिलती है, तो एक हॉबी तो बनाइए. लास्ट एक साल या दो साल में आपने कितनी हॉबीज लाई है? मैं कह सकता हूं कि मेरी पुरानी हॉबी मैंने वापस से रिवाइव की है, वो है रीडिंग और राइटिंग की. इसके अलावा मैं अपने यूट्यूब पे बहुत काम किया है, जो मैंने 2018 में शुरू किया था और शायद कहीं तो भी रुक गया था, लेकिन 27 अगस्त 2020 से मैंने रोज एक वीडियो डाला है. मेरा प्रण ये है कि आने वाले 27 अगस्त 2021 तक मैं रोज एक वीडियो डालूंगा, स्किल पे डालूंगा, और संडे स्पेशल वीडियो डालूंगा जो कि आपको और मुझे कनेक्ट करता है रोजमर्रा की जिंदगी से. तो संडे मेरा एक अलग वीडियो रहता है, लेकिन हर दिन मैं एक स्किल पे वीडियो डालता हूं. अब आप कहेंगे कि सर इंटरपर्सनल स्किल, सोशल स्किल्स, ये कैसे अलग है? अलग आइडेंटिफाई किया है, बताया है मैंने. ट्रांसफरेबल स्किल्स क्या होते हैं जो हर जॉब में काम आए, बताया है. एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स क्या होते हैं, करियर स्किल्स क्या होते हैं, प्रोफेशनल स्किल्स क्या होते हैं, कोई नहीं जानता साहब. और अगर जानने लगेगा तो शायद पहले से ही तैयार रहेगा अपने करियर के लिए. जॉब आपकी पहली सीढ़ी है मगर करियर नहीं, तो करियर के लिए मोटा सोचना पड़ेगा. अब मैं बात करूं हॉबी की, तो मेरे पास एक हॉबी है गाना गाने की, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं. मैं अपने समय को जितना ज्यादा यूटिलाइज कर सकता हूं उतना ज्यादा करने की कोशिश करता हूं, एंड दैट इज प्रिसाइसली what why I feel I'm evolving. I may not be successful, but to whatever contribution that I'm doing it for myself and for my family, I think I'm evolving. That is one word, evolve hona seekho, transformation tabhi aayega. If you're not passionate about anything, what are you really doing with your life? Pata nahi main jab keh raha hu to aapko mera passion dikh raha hai kya? Training mera passion hai sir, and why I say so, because I've been a trainer all my life. मैंने induction लिए 250 से ज्यादा लोग, जब मैं एक company का head marketing sales हुआ करता था तब मैंने 250 से ज्यादा लोगों को training किया, induct किया. मेरा काम
वो था और मैं हमेशा पसंद करता था। एक अपॉर्चुनिटी मिली जेट किंग में, मेरे एक मित्र ने जब फ्रेंचाइजी ली तो बुलाया, मनीष मेरे को तेरी जरूरत है। मैं गया, मैं थोड़ा महंगा आता हूँ, बोले मैं महंगा लिया मगर मेरे को काम तुम्हारी सोच के जैसा चाहिए। और मैं जब उनके साथ काम करने लगा तो मैं क्लासरूम ट्रेनिंग में आया, और मेरी क्लासरूम ट्रेनिंग रोज ये पढ़ने से, लिखने से, लोगों से मिलने से, आप लोगों से बात करने से, आपके सवाल के सवाल को समझने के बाद में एक एक फोर्स आता है। Why I am pushed to wall? Because I interact. And if you are not showing any interest, हॉबी नहीं है आपकी तो पैशन एक दिन नहीं आएगा। और हॉबी को बदलते रहिए। कितने लोग हैं जो साइकिलिंग कर सकते हैं अभी, क्योंकि ये जमाना अब बहुत सारे लोगों को देखा है मैंने पेंडेमिक के टाइम पे, उन्होंने साइकिल निकाली, जॉगिंग करते थे, वो वॉकिंग करते थे, फैमिली वॉक होता था। स्क्रैबल नाम का गेम बड़ा पॉपुलर हुआ, आपको ये भी मालूम है कि एक लूडो गेम है जो नेशनल गेम हो गया था एक टाइम पे, हर घर में हर बच्चा, हर फैमिली मेंबर, जब उसको पढ़ाई नहीं थी इनिशियल डेज में, मैं मार्च और अप्रैल 2020 की बात कर रहा हूँ, लूडो बड़ा प्रचलित था। एंड व्हाई इट हैज हैपेंड, बिकॉज़ सी यू नीड टू हैव कीप फाइंडिंग हाउ यू कैन बी यू नो हैप्पी एट हार्ट एंड हैव अ पीस इन माइंड। सो ऑक्यूपाइंग योरसेल्फ फॉर मे बी 24 आवर्स शुड बी द कंसर्न। नाउ नो सेम पर्सन, जो बोलते हैं ना सैंक्टिटी, यानी जो विवेक बुद्धि वाला व्यक्ति है, वो कभी भी पहले सक्सेस की बात नहीं करता, वो पहले अपने आप को बैलेंस बनाने की कोशिश करता है। वो बैलेंसिंग थॉट आपको हॉबी देगा। लोग कहते हैं इंटरव्यू में कि साहब व्हाट इज योर डिस्ट्रेसिंग पॉइंट, हाउ डू यू कीप योरसेल्फ रिजुविनेटेड, ऐसा कहते हैं, तो आपको ये सवाल का जवाब सीधा सीधा यहाँ से मिलेगा। आपकी हॉबी आपको डिस्ट्रेस करने में मदद करती है, रिजुविनेशन देती है, फ्रेशन अप करती है, और आप अपने वापस जाते हैं आपके रूटीन में। इतने सारे लोग हैं जो इतना अच्छा काम कर रहे हैं, वो क्यों कर रहे हैं, आज भी कर रहे हैं, उसी मुस्तैदी के साथ कर रहे हैं, उसी पैशन के साथ कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि उनके पास एक हॉबी है, कहीं तो भी एक डिस्ट्रेसिंग पॉइंट है, रिजुविनेशन पॉइंट है। इसलिए आप अपनी हॉबी डेवलप कीजिए। मेरे ख्याल से सबसे अच्छा मौका है अंग्रेजी, हिंदुस्तान, इंग्लिश, इंडिया इज द सेकेंड लार्जेस्ट इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री, डू यू नो दिस? आप सबको पता है कि हिंदुस्तान एकमात्र ऐसा देश है जो अंग्रेजी छोड़ गए और हम आज सबसे ज्यादा बोलते हैं। ये वो लैंग्वेज है जो हमने कभी अपनाई नहीं। मैं नहीं कहता इसे अपनाने के लिए, क्या ये सीखने योग्य है? मैं कहता हूं हाँ। क्यों है? अब मैं आपको ये भी बताता हूं कि सबसे बड़ा पंगा यह है कि आप समझते हैं कि इंग्लिश बहुत डिफिकल्ट है, वो है डिफिकल्ट, बट आप ये क्यों नहीं समझते हैं कि जैसे आपने अपना वर्नाक्युलर लैंग्वेज सीखा है, मराठी हिंदी सीखा है, मैं तो मलयाली हूं, साउथ इंडिया से हूं, मैं हिंदी में क्यों इतनी मेहनत करता हूं? क्योंकि हिंदी मेरी राष्ट्रभाषा है, मेरी शान है, और मैं शान को कभी भूलना नहीं चाहता हूं, इसलिए इसमें जितनी निपुणता लाने की कोशिश करता हूं उतनी। अंग्रेजी में मैं अंग्रेजी में पढ़ाता हूँ, मैं कम्युनिकेशन ट्रेनर हूँ, सॉफ्ट स्किल ट्रेनर हूँ, तो क्या करता हूँ मैं, सब कुछ अंग्रेजी में बनाता हूँ सिलेबस और पढ़ाता हूँ। तो मैंने इस लैंग्वेज से प्यार क्यों किया? इस लैंग्वेज से इसलिए प्यार किया है क्योंकि मेरे माता पिता ने बहुत मेहनत से हमें अंग्रेजी मीडियम में डाला। हमें अंग्रेजी मीडियम में डालने के बाद में भी हमें अंग्रेजी नहीं आती थी, लेकिन जब मैंने अपने करियर की शुरुआत की तब मैंने लोगों से अंग्रेजी में बात करना शुरू किया, और यकीन मानिए कि मैं टूटा फूटा था, हालांकि मेरे पास में इंग्लिश बैकग्राउंड का पूरा एक डिग्री था। सिंपल है साहब, एक नॉन नेटिव लैंग्वेज सीखिए। और कैसे सीखेंगे आप? ग्रामर माँ के पेट से सीख के नहीं आए थे आप जब आप वर्नाक्युलर हिंदी मराठी सीख रहे थे। आप कोई भी भाषा दूसरा या तीसरा जो सीखे होंगे आपने, वो ग्रामर के तहत नहीं सीखे थे, आपने सिर्फ बोलना शुरू किया था। एक बच्चा बनिए, एक स्टूडेंट बनिए, एक लर्नर बनिए और एक लैंग्वेज सीखिए, ये मौका है आपके पास। अंग्रेजी सबसे ज्यादा बोली जाती है, आप भी बोलिए, टूटी फूटी से शुरुआत कीजिए, लेकिन बोलिए तो सही। Scientists believe that learning a new language may help you live life longer. So longevity की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ longevity की बात कर रहा हूँ क्योंकि scientific research कहता है एक language ही तो learn करना है आपको बस, और वो learn करने से आपकी learning agility दिखाई देती है। I personally believe that learning a new language is like acquiring a new superpower. कैसे? क्योंकि आज सिर्फ 14 देश है जिनका official language English है, 200 से ज्यादा देश है, बाकी सब अपनी भाषा में प्रगति कर रहे हैं। फ्रांस कर रहा है, जर्मन कर रहा है, इटली कर रहा है, स्कैंडिनेवियन कंट्री में जाके देखिए, वो दोनों जगह बैलेंस कर रहा है, ह्यूमैनिटी कोशेंट एज वेल एज टेक्नोलॉजी कोशेंट, बोथ आर है, एंड दे आर वेरी हैप्पी। हैप्पीनेस कोशेंट की बात करते हैं, बाजू का देश नेपाल करता है। मेरे लिए सिर्फ एक सुपर पावर बनने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एक नया लैंग्वेज सीखिए। जाइए जापान में काम कीजिए, जाइए ऑस्ट्रेलिया में काम कीजिए, वापस आइए, इस देश के लिए कुछ कीजिए, सुपर पावर है, इस देश को बनाइए।
अगर आपको आज भी 15 अगस्त बहुत नजदीक है, दस्तक दे रहा है, अगले हफ्ते हम 15 अगस्त में मिलेंगे संडे को, लेकिन उस 15 अगस्त की शान यह है कि हम में से हर एक व्यक्ति हमारे देश के बारे में सोचे। सुपर पावर तब बन सकते हैं जब हमारा ह्यूमन सुपर ह्यूमन बनेगा। इफ यू आर एन इंडियन लुकिंग फॉर एन इजी स्टार्ट, माय पर्सनल सजेशन इज दैट ट्राई एंड लर्न एज मेनी लैंग्वेज। व्हाई आई से सो, बिकॉज इफ यू ट्राई स्पैनिश, उर्दू, थाई, कोरियन, कनाडा, एनी इंडियन लैंग्वेज फॉर दैट मैटर, आप एक हफ्ते में सीख सकते हैं, एक हफ्ते में सीख सकते हैं। सिर्फ आपको इंक्लिनेशन होना, विलिंगनेस होना, थोड़ा सा इंटरेस्ट होना सीखने का, बाकी तो फिर आप जैसे टेक्नोलॉजी सीख सकते हैं वैसे आप ये भी सीख सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि मेरे ये 10 पॉइंटर में चौथा पॉइंट भी समझ में आया होगा। अब मैं बात करता हूं टेक्नोलॉजी की। टेक्नोलॉजी आप बियॉन्ड अगर आप जा रहे हैं तो प्लीज रीडिंग हैबिट ला लिया है आपने। इसके बाद मैं एक और पॉइंट बताऊंगा, लेकिन ये पॉइंट पे टच करते आपको बताता हूं। आज वेबसाइट, पर्सनल वेबसाइट बनाना बहुत आसान है, मैं खुद भी ये काम कर रहा हूं। क्यों? क्योंकि मैं समझता हूं कि एल्गोरिथम्स चेंज हो रहे हैं, यूट्यूब के एल्गोरिथम्स चेंज हो रहे हैं। बाय द वे, आप लोग यूट्यूब देखते हैं और यूट्यूब वाले को सबसे ज्यादा पैसा जाता है। क्यों जाता है? क्योंकि पुणे, नासिक और नागपुर 1, 2, 3 नंबर पे आया। गूगल का एक लेटेस्ट सर्च सर्वे बता रहा है कि हमारे बच्चे कर क्या रहे, दूसरों को कमा के दे रहे। साहब खुद कमाइए ना, एक वेबसाइट बनाइए। वेबसाइट आपको डायरेक्टली एसईओ से सर्च क्लब करता है, और जिसका वेबसाइट है उसको सबसे ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिलती है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में आने की। इसीलिए मैं कह रहा हूं आपको, नया वेबसाइट बनाइए, सस्ता है, आसानी से होता है। कई सारे लिंक है जो आप इंटरनेट में जाएंगे तो आपको फ्री के वेबसाइट बनाने का मौका देते हैं। बी अ मोड फॉर यू टू शेयर सम ऑफ योर थॉट्स एंड आइडियाज। क्या पता अगर आपको बाइसिकल नए प्रकार की बनाने का मौका मिला जो कि हवा से चलती है, हाइड्रोजन से चलती है, नेचुरल एयर से चलती है, नाइट्रोजन से चलती है, आप किसी चीज से भी बना सकते हैं और उसमें प्रदूषण नहीं होता है। क्या पता आप वो वहां पर शेयर करें, कोई कंपनी आपको सुने, समझे, आपको बुलाए और आपको बोले इतने पैसे देंगे, आप काम कीजिए हमारे लिए, आइडिया को डेवलप कीजिए। फीजिबिलिटी, वायबिलिटी क्या होता है? कुछ नहीं होता है साहब, ये वेबसाइट में बनाइए और अपने थॉट्स को आगे शेयर कीजिए, कोई तो होगा जो सुनेगा आपको। और छोटे शहरों में ज्यादा दम होता है, मैं हमेशा मानता हूं। मैं छोटे और बड़े लोगों की बात नहीं करता हूं, मैं बात करता हूं प्रतिभा जो हमेशा छोटे शहरों में होती है। डिस्प्ले सम ऑफ योर पर्सनल प्रोफेशनल अचीवमेंट्स एंड एवरीथिंग एल्स दैट यू लाइक पीपल टू कम अक्रॉस व्हेन दे सर्च फॉर योर नेम ऑन गूगल। अब सब कुछ गूगल है साहब, गूगल एकमात्र ऐसा ब्रांड है जो अपने आप को बढ़ाता चला जा रहा है। और अगर आप सुंदर पिचाई जी की स्टोरी सुनेंगे तो आप हैरान हो जाओगे कि वो एक ऐसा व्यक्ति है जिन्होंने सबसे पहले अपने वाइफ के साथ, वो कहीं एक पार्टी में जाने वाले थे, वो समय पे पहुंच नहीं पाए तो उन्होंने कहा कि मैं रास्ता भूल गया था। ये एकमात्र कारण था जो उनकी वाइफ भी नहीं समझी, वो जिन्होंने इनवाइट किया था वो भी नहीं समझे। तो समझेगा कौन? क्योंकि सुंदर पिचाई थे, उन्होंने दिमाग लगाया और अपनी टीम को बुलाया। 50 लोग टेबल पे थे और कहते हैं कि उन्होंने सिर्फ एक ही दिशा में सोचा, जीपीएस, और जीपीएस तब से आया। अब लाखों लोग हैं, कितने कंट्रीज हैं, ऑलमोस्ट 2 करोड़ के आसपास, 7 करोड़ लोग हैं पूरी दुनिया में, 2 करोड़ लोग जीपीएस का इस्तेमाल करते हैं, सुंदर पिचाई जी की देन है। और वो लगातार इस पे काम कर रहे हैं। मैं ये भी कह रहा हूं, कुछ तो है आप में जो आपको गूगल तक पहुंचाएगा, कुछ तो ऐसा अच्छा, अनोखा, यूनिक होगा आप में जो आपको कुछ कहीं पहुंचाएगा। उसके लिए आपको वेबसाइट बनाना बहुत जरूरी है, क्योंकि वो आपको, अब जमाना आ गया है इंटरनेट पे रहने का, अब जमाना आ गया है इंटरनेट से मदद लेकर किसी का कंधा मत इस्तेमाल कीजिए, अपने आप को इतना प्रबल बनाइए कि आपके खुद के पैर स्ट्रांग हो जाए। मैं उस दिशा में बात कर रहा हूं। द प्रोसेस ऑफ फिगरिंग इट आउट, यू नो, द प्रोफेशनल कैप दैट यू हैव, एट दैट गो फॉर इट। इफ यू बिलीव whatever I am saying, go and check. There are websites, there are sites, platforms which can create, you know, help you to create a free website of your own. What are you waiting for? Just go for it. I'm sure ye point bhi aapko samajh mein aaya hoga. Doston ne sabse zyada madad ki. Mera ek dost hai, mere waise dost to bahut sare, ek dost hai jo hamesha 2 hafte mein call aata tha, Manish, is everything okay in your family, are you doing good, boy? So if you have friends, if you're not interconnected, see, corona ने सबसे बड़ा मार अगर दिया है हमें तो वो है कि human interactions बहुत कम हो गए। लेकिन ये platform है, इस platform पे जब भी आता है मैं आप लोगों को देख तो नहीं पा रहा हूँ, लेकिन मेरे को हमेशा लगता है मैं लोगों से नजदीक जुड़ा हूँ। और ऐसे कई webinar जो मैंने दिए हैं, अलग अलग जगह दिए हैं, मेरा सौभाग्य है कि उस YouTube के कारण DY International Patil School बुला रहा है। निदान जो भोपाल का एक सेंट्रल इंडिया का लार्जेस्ट स्किल
फैक्ट्री जो बन रहा है, फैक्ट्री इन द सेंस इट्स बेसिकली एन इंस्टीट्यूशन, आई एम कॉलिंग इट अ फैक्ट्री क्योंकि काफी लोग जुड़ रहे हैं उनके साथ, और उन्होंने मंच दिया कि यूथ स्किल डे, वर्ल्ड यूथ स्किल डे में मनीष नायर को बुलाकर उन्होंने ये, मतलब सौभाग्य है, और वो सिर्फ इसीलिए क्योंकि मैं जो काम कर रहा हूँ वो दिखाई दे रहा है। दोस्तों के साथ जाइए, अगर आप उन्हें अब नहीं मिल सकते हैं गले, जिस तरह से ये GIF में बता रहा हूं मैं, उस तरह से ना मिल सके तो ना मिले, लेकिन एटलीस्ट फोन कॉल कीजिए, वीडियो कॉल कीजिए, मिलते रहे। क्योंकि आपको एक अनोखी स्टोरी बताता हूं कि मार्क जकरबर्ग एक दिन हार्वर्ड में पढ़ते पढ़ते अपने रूम में चार दोस्तों को बुलाते हैं, और उन चार दोस्तों को बोलते हैं कि मेरे पास एक बहुत नया कॉन्सेप्ट है जिसको कोडिंग बोलते हैं, आप मेरे साथ रहेंगे तो आप भी करोड़पति बन जाएंगे। एक दोस्त कहता है कि मैं नहीं आना चाहता क्योंकि मेरे पास अपना एक सोच है, लेकिन जो बाकी के तीन लोग जुड़े वो आज सब उनके साथ है, एक शायद अभी हाल ही में उनको छोड़ के चला गया। लेकिन मार्क जकरबर्ग की कहानी यही है कि अपने दोस्तों के साथ अच्छा रहिए हमेशा। जब सक्सेस की सीढ़ी आप ऊपर चल रहे हैं तो सबके साथ अच्छा चलिए, क्या पता जब आप कभी किसी हालात में ऐसे हो जब आपको जरूरत पड़े किसी की, तो आपका दोस्त सबसे पहले आपकी मदद कर रहा है। So in your regular rigmarole of life, we often get disconnected with very people, right? Try and be connected with all sorts of people whom you think that they are your friends, whom you think that they have helped you. Go back to them. The best friend from school, maybe the favorite teacher of yours, now retired, perhaps an old neighbor. आप किसी के पास भी जा सकते हैं साहब. Please keep in touch with all of them. This is perhaps a great opportunity to reconnect. I strongly believe कि ये एक समय है जब आप लोगों का भला करेंगे, उनके बारे में अच्छा सोचेंगे। जैसे आपको मालूम है जब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर अटैक हुआ था तो वो तीनों बिल्डिंग नीचे आ गई थी, तब मेरे एक मित्र वहां काम करते थे, वो बहुत नजदीक थे उस बिल्डिंग के, बच गए वो, लेकिन उनके पास जॉब नहीं थी। एक रिसेशन आया उसके बाद में जॉब नहीं थी, उन्होंने एक ही काम किया, अपने कार्ड बनाया विजिटिंग कार्ड और हर ऑफिस में जाके छोड़ा, कहा कि आपको अगर कार्ड बनाना है, आपको स्टेशनरी बनाना है तो आप मेरी मदद ले सकते हैं। और ऐसा हुआ कि जब उनकी नौकरी वापस मिली, उससे पहले उनके पास अपना काम इतने बड़े पैमाने में हो गया था कि उनको नौकरी करने की जरूरत नहीं पड़ी। उन्होंने अपने पिता से एक ही चीज कही, और उनके पिता के साथ में मैं बैठा था जब ये बात हो रही थी, पूना में था तब मैं भी बहुत जगह घुमा हूं, तो पूना में जब मैं था और ऑन द रोड पे, जब ऑन द स्क्वायर पे मैं उनके ऑफिस में बैठ के ये बात सुन रहा था तो बहुत खुशी हुई। उन्होंने कहा, उनके बेटे ने जो मेरा दोस्त है वो कहता है कि मनीष लेट पापा नो दिस कि मैं यहां पर तब तक नहीं छोड़ूंगा US जब तक मेरे को ऐसा लगा कि मैं कल मरने वाला हूं, कल शायद मर जाऊंगा, उससे एक दिन पहले मैं क्विट करूंगा, उससे पहले क्विट नहीं करूंगा। और यही कहानी हम सबकी है, चाहे फिर वो दोस्तों की मदद लो, उन्होंने अपने दोस्तों की मदद ली, और दोस्त होते ही है मदद के लिए, वो हमेशा करते हैं। एक अच्छी एक सच्ची दोस्ती तो निभाइए, जाइए कॉल अप ओल्ड फ्रेंड्स एंड एक्वेंटेंसेस एंड गेट रीकनेक्टेड। दिस इज अ टाइम, दिस इज एन अपॉर्चुनिटी टू रीकनेक्ट माय डियर फ्रेंड्स। विदाउट एक्सपेक्टेशन सेल्फलेसली जाइए और अपने दोस्तों को वापस मिलिए। ये मैं कह रहा था, राइट? मैंने आपको ऑलरेडी कह दिया कि मैंने एक किताब लिख दी है, वो पब्लिश होगी, जब होगी तब मैं ऑथर कहलाऊंगा, लेकिन आज मैं ये बोल सकता हूं कि ये काम रोज नहीं करते साहब, हम जैसे रीड नहीं करते रोज वैसे राइट नहीं करते हैं, बट मेरा मानना है कि आप कुछ तो करो, कुछ तो आप लोगों से बात करते हैं, आपने क्या सीखा है दुनिया में, वो कहीं तो भी आपने किताब में लिखना चाहिए। वो किताब में अगर लिखते हैं और क्या पता उस किताब में बहुत सारे सॉल्यूशंस है, केस स्टडीज है, सॉल्यूशंस है, वो किसी के काम आ सकते हैं। आप सिर्फ एक काम कर सकते हैं, जितने बुजुर्ग है अपने गांव के उनसे पूछो कि उन्होंने एक समस्या थी उसका हल कैसे निकाला, उसको एक किताब में डालिए। उस किताब में जब आप डाल के आगे बढ़ेंगे और आप पैसे कमाने लगेंगे तो कृपया मनीष नायर को याद कीजिएगा, क्योंकि एक चेक मेरे नाम पे भी बनता है। मजाक कर रहा हूं। We underplay this skill to our own peril. हम अपनी ही एक अच्छी कला कौशल को पहचानते हैं। Most of us end without writing anything. हम सिर्फ एग्जाम में लिखते हैं साहब, इतनी बड़ी कला है, इसको आप प्रबल बनाइए, अपने काम लाइए। This makes us handicapped. Maybe ये self esteem तक बात जाती है, क्योंकि हम एक तरह से, मैंने कहा है आपको, 9 में से 10 लोग कभी प्रमोशन के हकदार नहीं होते क्योंकि उनकी राइटिंग में दम ही नहीं होता। इसलिए राइटिंग स्किल्स आर सो इम्पॉर्टेंट। आपके सेल्फ एस्टीम पे भी आता है साहब, आप अपनी रिस्पेक्ट खुद ही की भूल जाते हैं, है ना, नहीं करते हैं, क्योंकि आपके पास समय होता है तब नहीं करते हैं, और जब समय चला जाता है तब मिड लाइफ क्राइसिस होती है, तब आपके बाल बच्चे होते हैं, तब पत्नी होती है, पति होता है, माँ बाप होते हैं, और नौकरी होती है, किस किस को संभालिएगा जब बढ़ती उम्र रहेगी आपकी, सीखने की इतनी क्षमता नहीं होती है तब। अब जब जो कर सकते हैं वो कीजिए आप।
यू विल लर्न एज टाइम टाइम फ्लाइज. समय किसी के लिए रुकता नहीं है साहब, समय किसी के लिए नहीं रुकता, और समय बांध भी नहीं सकते आप अपनी बाउंड्री बांध सकते हैं, लेकिन समय को बांध कर देखिए, ना किसी का था, ना किसी का है, ना किसी का रहेगा. तो आप जब तक इस जिंदगी में, जब इस जग में जी रहे हैं, तो एटलीस्ट कुछ ऐसा कीजिए जो आपके काम आए, समाज के काम आए और देश के काम आए. राइटिंग, प्लीज राइट. अगर मैं कर सकता हूं तो मेरे से आप सब बच्चे अच्छे हैं ऐसा मानता हूं मैं, और आप भी कर सकते हैं. एक लिस्ट तो बनाइए जिसे बकेट लिस्ट कहते हैं, है ना, वो लिस्ट जो आपने शायद जवानी दीवानी इस मूवी में देखा होगा, जब दीपिका पादुकोण और रणबीर सिंह किसी एक टीले पे, क्लिफ पे बैठे हैं, और रणबीर कहता है कि लिस्ट पूरी बाकी है, लिस्ट पूरी बाकी है, अभी शाम का टाइम है. दीपिका रणबीर का हाथ पकड़ के कहती है, बैठ जा, थम जा, रुक जा, देख ये जो समय है, ये जो सनसेट है, ये शायद दोबारा देखने नहीं मिलेगा, तेरा साथ दोबारा नहीं मिल सकता है शायद. एक लिस्ट बनाइए, अपने अंदर के आत्मा को उस लिस्ट को पहचानने लगाइए, उसे रीड कराइए, बिकॉज आपके पास में 100 मर्ज होंगे, 100 ख्याल होंगे, 100 सपने होंगे. जागकर कीजिए, सोकर नहीं होते, जैसे अब्दुल कलाम जी कहते थे. हाँ, 10 थिंग्स टू डू बिफोर आई रिटायर है आपके पास, मेरी लिस्ट तैयार है. 20 प्लेसेस टू गो, मैं इतनी सारी जगह घूम चुका हूं मगर जाना मेरे को 20 से ज्यादा जगह है. और हो सकता है अगर आप में से कई लड़कियां जो सुन रही है मेरी बात, मेरी खुद की लड़की है, मैंने अपने लड़की से कहा है कि बेटा शादी तब तक मत करना जब तक तेरे जितने भी अच्छे कंट्रीज में जाना है, जो अच्छी जगह तूने सोचा है, तब तक नहीं. अपने लिए वो समय जीने का निकाल लेना है. जिंदगी सिर्फ पढ़ना और नौकरी करना नहीं है, एक फुल लाइफ है. मेक इट अ फुल सर्कल एंड मेक इट अ बिग वन, राइट. 100 एक्सपीरियंसेस आना चाहिए. आप लड़के लड़कियां जो सुन रहे हैं, जो स्टूडेंट सुन रहे हैं, वो ध्यान रखिए कि जीवन में सिर्फ कन्वेंशंस नहीं होता है, माइलस्टोन्स नहीं होते हैं. इसको अलग तरह से सोचिए, ये समय है सोचने का. एक लिस्ट बनाइए अपनी और हर चीज पूरी करने की कोशिश कीजिए. अगर लिस्ट रहेंगी तो ऑब्जेक्टिव रहेगा, ऑब्जेक्टिव रहेगा तो लक्ष्य रहेगा, लक्ष्य रहेगा तो लक्ष्य भेदी कहलाएंगे आप. अगर आप चल रहे हैं उस पर, भले ही आप लंगड़े चले, भले ही आप पैदल चले, भले ही आप शायद दौड़ सके तो दौड़े, लेकिन चले अपने उस दिशा में जहां लक्ष्य है आपका. सिर्फ इट्स अ मैटर ऑफ टाइम विच विल फेच यू योर ओन रिजल्ट. राइट नाउ प्लीज मेक अ लिस्ट ऑफ 3 थिंग्स के पेंडेमिक खत्म होने के बाद क्या करेंगे आप. और अगर वो लिस्ट आपकी बनी नहीं है तो मैं आज मदद करता हूं. मैं क्या करूंगा, जैसे ही खत्म होगा मैं अपने पूरे दोस्तों को इकट्ठा करूंगा और उनके लिए बहुत सारे गाने गाऊंगा. जैसे ही ये खत्म होगा मैं एक चीज तो करूंगा, अपने पूरी फैमिली को एक ट्रिप दूंगा. तीसरा, अगर मैं कर सका तो डेफिनेटली वो करूंगा जो मैं पेंडेमिक के पहले करता था, एक्सरसाइज, जिम जाना. जी हाँ, मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है अपने सेहत के लिए. मेरे घर वाले अब ये बात बहुत साफ तरीके से जान गए कि वही खाओ जो सेहत को लगता है, और एक्सरसाइज मत छोड़ो. मैं और मेरी वाइफ रोड पे दिखते हैं. अब तो हमारा मेडिकल जो केमिस्ट है, मेडिसिन वाला, वो भी कहता है इसके लिए भी आ गया. ब्रश खरीदने के लिए हम दोनों जाते हैं, सोचिए. और ओरल हाइजीन बहुत इंपॉर्टेंट है, माइंड यू. मगर लिस्ट बनाइए, और इसी लिस्ट में मैंने ओरल हाइजीन को इतना अच्छा रखा है कि मैं अपने डेंटिस्ट के पास गया और अपने ओरल हाइजीन को, मैं हर साल में एक बार जाता हूं, इस साल भी गया, और उन्होंने कहा कि मनीष हर साल आना क्योंकि आपके दांत बहुत अच्छे हैं, इंटैक्ट है, कोई कैविटी नहीं है, और ये सिर्फ इसीलिए क्योंकि आपका ओरल हाइजीन अच्छी है. मैं आपसे यहां से आग्रह करूंगा, हालांकि मैं टॉपिक से थोड़ा डाइग्रेस हो रहा हूं, लेकिन एक लिस्ट तो बनाइए अपने लिए जिसमें आपके ओरल हाइजीन आती है, जिसमें आपका फिजिक आता है, जिसमें आपकी मेंटल एक्सरसाइज आती है. मेक दैट लिस्ट टू शेयर एंड शेयर इट विद ओनली योर लव्ड वंस. मैं कहता हूं अगर आईना देखते हुए आपको अच्छा लगता होगा तो एक आईना आपका परिवार भी है. वो लिस्ट बनाइए और अपने परिवार को बताइए क्योंकि वो सबसे नजदीक है आपके. और कोई आपका भला चाह रहा है, हमेशा चाह रहा है, तो वो एक है और वो है आपका परिवार, आपके दोस्त और आपके वो परिचित जो आपका भला चाहते हैं. शायद वो टीचर, वो ट्रेनर जो आपका भला चाहते हैं और आप उसके पास जाते नहीं. जाइए अपने टीचर, ट्रेनर, टीजी जिसे कहते हैं, क्लास टीचर होगी आपकी, या उन्हें जो आप मानते हैं एज अ मेंटोर, जाइए उनसे पूछिए. उनके पास कई चीजें बताने के लिए. आज का बच्चा सवाल नहीं पूछता, आज का बच्चा जाता नहीं है. अरे आप ये जनरेशन क्यों बोल रही है कि हमने अपना जनरेशन हमारे दादा दादियों के साथ गुजारा है, इसीलिए आज हमें मालूम है कि अगर कुछ चोट लगी तो क्या करना है, पेट दर्द है तो क्या करना है. हम डॉक्टरों के पास आसानी से नहीं जाते साहब. हम उनके दिए हुए उपाय आज भी, जो हमारा हेरिटेज है, जो कल्चर है, जो रिचुअल है,
और जो माइथोलॉजी की शिक्षा है वो आज भी हम अपने घर पे, क्यों? क्योंकि हिंदुस्तान यूनिक है, बाकी जगह पे नहीं मिलेगा, हिंदुस्तान पे है। थोड़ा सा ग्रेटफुल हो जाए, ग्रेटिट्यूड दिखाइए, थैंकफुल हो जाइए, क्योंकि आज आप जिंदा हैं। आप रात को सो के उठे, आपको कोई आइडिया नहीं थी कि आज आप हम लोग मिलेंगे, मगर थैंक यू बोलिए ऊपर वाले को, अपने घर वालों को गले लगाइए और कहिए कि आज जिंदा है तो थैंक यू बोलिए। कम से कम 2-3 लोगों को डेली बोलिए, आदत लग जाएगी ग्रेटिफिकेशन की। ग्रेटिट्यूड आपको और नीचे लेके आता है, जमीन से जोड़ता है। ये 10 चीजों में से ये मेरे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा है। अब आप आगे क्या करेंगे ये आपने करना चाहिए। ग्रेटेस्ट गिफ्ट है एक दूसरे को देने का, और मॉडेस्टी दिखाने का, हम्बल रहने का, मोस्ट इंपॉर्टेंट। There's no happiness in life not lived for loved ones. अगर आप अपने चहेतों के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं, उनके लिए नहीं जी रहे हैं और आप स्वयं जी रहे हैं तो आप सेल्फिश है। मे बी सेल्फिश इन, अगर प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में आएंगे तो आपको प्रोफेशनल कहलाएंगे, वहां भी नहीं चलेगी आपकी लाइफ ज्यादा। पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ में आप जुड़ के रहिए, इंटरकनेक्टेड रहिए, राइट? डिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट एंड इंटरडिपेंडेंस इज द की वर्ड। इफ यू वॉन्ट टू बी हैप्पी, बी इंटरडिपेंडेंट। वी आर सोशल एनिमल। Think of this in a wider spectrum. Now, I've almost come to my fag end of the slide. This is perhaps the best time to sit beside yourself. अपने पास बैठिए, अपने आप में झांकिए, अंदर में आपको कोई ना कोई एक ऐसा व्यक्ति मिलेगा जो शायद बहुत कुछ बोलना चाहता है, करना चाहता है, लेकिन शायद वो उसकी दिशा भटक गई है। पेंडेमिक ने हमें बताया है कि अपने आप को मौका दे और अपने आप से बात करें। Have that long pending chat with the most ignored person in your life and what you see in front of the mirror, it is you. Perhaps it's time to count your blessings. Aapne achha bhi kiya hai bahut kuch, us achhai ko leke aage badhiye. It is perhaps time to renew some of those crazy promises jo aapne aap se kiya hoga ki main world ghumna chahta hu. That a young you made to yourself. Please do it. As our economy is going into a reset. Yes, ye reset hai boss. Hum kaise hamare phone ko वापस से रीस्टार्ट करते हैं, रीबूटिंग जिसे कहते हैं, वो क्यों करते हैं हम? क्योंकि हमारा कनेक्शन कभी ऑप्टिमम नहीं रहता है, कभी कभी हमारे पास कुछ कुछ एप्स काम नहीं कर रहे होते, एक रीबूट कीजिए फट से चालू हो जाता है। ये इकोनॉमी रीसेट की तरफ जा रही है और रीसेट हो रही है। थोड़ा संयम बांधिए, वो 10 चीज जो मैंने कही है वो 10 चीज पे गौर कीजिएगा। मेरा मानना है कि आप यकीनन अच्छे उभर कर आएंगे। Perhaps it is time you all also to reset your own life, reboot your life. लास्ट में एक स्लाइड है जो मैं पर्पसफुली डाल के आपको समझाना चाहता हूं। ये मौका, ये समय सबसे कठिन है। टफ टाइम क्रिएट स्ट्रांग मैन। ये मुश्किल समय है, सबसे मजबूत लोग यहीं से उभर कर आएंगे। स्ट्रांग मैन क्रिएट्स इजी टाइम। आप लोग हैं आने वाले पीढ़ी के लिए आसान वक्त देंगे। इजी टाइम्स क्रिएट वीक मैन, यानी इसके बाद वाली पीढ़ी जिनको आसान मिल जाएगी चीजें, वो शायद कमजोर लोगों को पैदा करेंगे, कमजोर लोगों को बनाएंगे। और लोग कमजोर रहेंगे तो वो अगेन फाइट करेंगे एक मजबूत समय का, टफ टाइम का। और ये साइक्लिक है। ये शायद बात आप इस मन से अगर सुन रहे हैं तो आप समझ जाइए कि हम सबको मेहनत करना है। देयर कैन नॉट बी अ स्मार्ट वर्क विदाउट इनिशियली स्टार्टिंग विद अ हार्ड वर्क। सो माय अपील टू यू ऑल इज प्लीज स्टार्ट टुडे एंड मे बी स्टार्ट हार्ड वे। थैंक यू। Not before putting my credential on screen, मेरा नाम मनीष नायर है। मैं लिंक्डइन में हूँ, मैं यूट्यूब में prof.manishnayar के नाम से हूँ, जहाँ पर मैंने कम से कम 480 वीडियोस डाल दिए हैं। और सबसे ज्यादा हिंदुस्तान या फिर वर्ल्ड में अगर आप देखेंगे तो ये एकमात्र चैनल है जो ज्ञान की बात करता है, ज्ञान स्किल सेट्स की बात करता है। और स्किल सेट्स वो जो आपके काम आएंगे, आज नहीं तो कल, मगर सीखेंगे जितने जल्दी उतने ज्यादा काम आएंगे। जी हाँ, मैं कोरा में भी हूं। ये वो प्लेटफॉर्म है जहां पर दुनिया भर के लोग आते हैं, ज्ञान का प्रचार प्रसार होता है। और हाँ, ये मेरा ईमेल आईडी है, यदि आप चाहे तो मेरे से कभी भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। और मेरा एकमात्र नंबर, मेरी एक फैमिली है और मेरा एक नंबर है, ये व्हाट्सएप भी है और ये मेरा। थैंक यू फॉर एवरीथिंग, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन दिस प्लेटफॉर्म। आई होप आई हैव वैल्यू एडेड। थैंक यू। That was really very awakening. बहुत सारी बातें आपने बताई है, and I'm sure कि जो students join हुए हैं वो सभी relate कर पा रहे हैं इन चीजों से। एक stressful situation. हाँ सर, let me ask the question.
The question, I'm reciting it again. It was, what is the benefit of being mindful? And I'm muting myself. You answer, then I'll ask another question. Okay? Sure, sure. Thank you. Appreciate it. Yeah, Shruti, I was just trying to answer your question. See, being mindful is live in the moment and live in the breath. अभी जो है वो क्या है, हम लोग अक्सर, जैसे आपका एक्सपीरियंस आएगा तो आप समझ जाएंगे कि मैं क्या कह रहा हूं. सी माय वाइफ, माय फैमिली, वी हैव सीन दैट यू नो अ ब्रदर इन लॉ हैज गॉन, माय फ्रेंड्स दे हैव गॉन, वी आर विजिटिंग देम, यू नो इफ दे आर इन नागपुर वी आर विजिटिंग देम एंड वी आर फीलिंग सॉरी बिकॉज व्हेन वी गो टू देम एंड ट्राई टू गेट व्हाट दैट पर्सन वांटेड फॉर दिस फैमिली, what that person dreamt of, his contribution to the family and maybe some future time. 5 saal, 10 saal mein wo kya karna chahta tha, wo kamata purush tha, iklauta purush tha, aur wo agar chale jaye aur future ke liye wo kuch kar na paaye, to tab khayal aata hai ki past sirf grudges mein hote hain, regression mein hote hain. Past ka kuch nahi kar sakte aap, wo bita chuke samay. Aur future jo aapke control mein hi nahi hai, aapko thodi pata tha pandemic aane wala hai, magar jo aaj hai, abhi hai, main ab kya kar sakta hu, क्या मैं खुश रह सकता हूं, क्या मैं वो खा सकता हूं जो मैं खा सकता हूं और अफोर्डिंग है मेरे लिए, क्या मैं चंद लोगों को प्रोत्साहन दे सकता हूं, क्या मैं अपने ऑब्जेक्टिव को और बड़ा बना सकता हूं, मैं जितना अकेले करता था शायद मैं अपने थोड़े और दोस्तों के लिए करूं. आपको पता है मैं हर संडे को 12 से 1 बजे तमाम उन बच्चों के लिए आता हूं फ्री, जिनके प्रॉब्लम्स होते हैं या उनके कोई कंसर्न होते हैं या उनके कोई शॉर्टफॉल्स होते हैं, सिर्फ इसीलिए कि मैं चाहता हूं कि मैं रीपे बैक करूं. अगर मेरे पास 2 GB एक्स्ट्रा डालने के लिए पैसे हैं, जो कि 21 और 51 रुपए में आपका काम हो जाता है, 51 रुपए में 6 GB आता है, आप एक दिन के लिए डालिए, टॉप अप कीजिए, आपको मालूम पड़ता है कि आप कितने सारे लोगों को उनकी लाइफ को छू रहे हैं और अब छू रहे हैं. बात का पता नहीं है श्रुति, कल पता नहीं मैं सो के उठ पाऊंगा या नहीं. मैंने समाज में जिंदा रहने के लिए वो काम किया है कि आज अगर मैं नहीं रहूं तो मेरे YouTube में मेरी दी हुई शिक्षा और वो तमाम अच्छी चीज जो मैं सोचता था कल के लिए वो रहेगी. माइंडफुलनेस इज ऑल अबाउट बीइंग लिविंग इन द मोमेंट, लिविंग विद द ब्रेथ दैट यू आर ब्रीदिंग नाउ. टुमारो इज अनसर्टेन, टुमारो इज अनडिफाइंड. सो द बेनिफिट इज ओनली दैट यू विल रिजॉइस मोर, यू विल बी मोर हैप्पी विथ योर सेल्फ, यू विल बी मोर कॉन्ट्रीब्यूटिंग टू योर सेल्फ एंड टू योर फैमिली at large. I hope I have answered your question, Shruti. Thank you. Yes, sir. That was a very satisfying answer. Next question is from one of our colleague. His question is, in group work, some are not making responses or some people are not active when we are doing a team work. How can we make them more involved in that task? Okay, I've got it. Now, we are talking about personality trait and characteristics. अगर मैं आपको बोलूं कि आप अकेले ऐसे नहीं है जो यूनिक है, हम में से जितने लोग हैं वो यूनिक है. अब फॉर एग्जाम्पल मैं जहां काम करता हूं वहां पर एक सड़ू है, एक अकड़ू है, एक खड़ूस है, एक घमंडी है, एक ज्यादा बोलता है, कम बोलता है, एक उम्र में बड़ा है, एक उम्र में छोटा है, एक बच्चा है जो जस्ट अभी 20-21 साल का है. अब ऐसे लोगों के साथ काम कर रहा हूं तो मेरी भावना यह बहुत क्लियर होनी चाहिए कि मैं एक टीम में प्लेयर बन सकता क्या. टीम प्लेयर का मतलब यह है कि वो जैसे है उनको सुधारिए मत. इन्वॉल्व करने का एक ही मकसद है और एक ही मतलब है. क्या कर सकते हैं आप इन्वॉल्व करना शुरू कर दीजिए सबको. आप जाइए पर्सनली, अपने ईगो को बाजू रखिए अगर ईगो है तो, और ईगो नहीं है तो सीखने का एक बच्चा जैसे सीखता है उस तरह से जाइए और पूछिए. 4 साल के बच्चे को 400 सवाल पूछने आते थे, अब आप सब बड़े हो गए तो आप सवाल नहीं पूछते हैं. क्यूरियोसिटी, अपनी जिज्ञासा को मरने मत दे, उसे प्लीज समझिए और समझने की कोशिश कीजिए कि आपको तरह तरह के लोग मिलेंगे और वो है, ऐसा ही है. खड़ू सड़ू अकड़ू सब मिलेंगे, मगर आपको उनको पर्सनल नहीं लेना है, उनकी बातें अंदर नहीं लेनी है. आपको बॉटम लाइन, नौकरी कर रहे हैं तो बॉटम लाइन क्या है, एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, एक काम करना है पूरा, एक क्लास लेनी है, एक सिलेबस बनाना है, एक सेशन को पूरी आकार देना है और उसके आउटकम को, ऑब्जेक्टिव और आउटकम को डिफाइन कीजिए. लोगों को इन्वॉल्व कीजिए, उनको सवाल पूछिए कि सर मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं क्योंकि आप मेरे लिए ये मान्यता रखते हैं कि यदि आप इसका कुछ आपके एक्सपीरियंस से, आपके नॉलेज से, आपके सोच से अगर आप कुछ बताएं तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात हो जाएगी. इन्वॉल्व कीजिए, लोग आपको वैसे ही समझेंगे.
और ये बहुत मुश्किल काम नहीं है साहब। अगर आपको कमराडरी बतानी है, टीम टीम प्लेयर सबसे बड़ा एक स्किल सेट है जो हम सब में रहता है। और एक बात, यदि आप अकेले अकेले रह रहे हैं तो मेरे ख्याल से आपने बहुत जल्दी एक गेम खेलना शुरू करना चाहिए, स्पोर्ट्स खेलना चाहिए। स्पोर्ट्स में दो चीज सीखने को मिलती है, एक है आप हाउ टू गेट डिसिप्लिन और दूसरा हाउ टू बी अ टीम प्लेयर। क्रिकेट में खेलते वक्त हमेशा बैट बल्ला बल्ला उठाएंगे ऐसा नहीं है, आपको बॉलिंग भी करनी पड़ेगी, आपको फील्डिंग भी करनी पड़ेगी, हार का स्वाद भी चखना पड़ेगा। हर वक्त आप जीत नहीं सकते साहब। तो सिचुएशनल लीडरशिप को पहचानिए, सिचुएशनल ट्रायंफ को पहचानिए, सिचुएशनल लॉस को पहचानिए, और ये समझिए कि आप बहुत साधारण व्यक्ति है और एक एक सामान्य व्यक्ति को हार जीत और टीम में रहना कितना अनिवार्य है, वो स्पिरिट को मानिए। इसलिए एक स्पोर्ट जरूर कीजिए और लोगों को इन्वॉल्व कीजिए। आई एम वेरी श्योर आप समझ जाएंगे कि किसी को बदला नहीं जा सकता पर किसी के साथ बड़े आसानी से काम किया जा सकता है। थैंक यू। थैंक यू सर। सर बिफोर हैविंग अनदर क्वेश्चन, I just want to ask, you are not having any time constraint or commitment at this moment, because we have already going out of stretch now. No problem, ma'am. It's not a problem for you? As long as you are there, I am there. Okay, sir. Okay. Thank you so much. Next question is, the mindfulness that we are talking about, can it be measured in some sense? Can it be measured in? In any sense. Can you say someone is having a higher extent of mindfulness or somebody lacks mindfulness? Yes, you can. I think there is not a definite tool now, but I think I can give you, my research says that, see, people operate on different level and degrees. For example, on a scale of 1:10, there are people who come to terms very easily. For example, yadi kisi ne kuch, ab jealousy ek aisi cheez hai jo kabhi bhi aa sakti hai. आपके काम करते वक्त होती है, किसी ने अच्छा कर दिया आपको, आपको अच्छा लगना चाहिए, आप अच्छा लगाइए, मगर सबके थ्रेशोल्ड जो होते हैं वो उतने नहीं होते हैं। तो आपको ये समझना होगा कि कुछ लोग होते हैं जो दूसरे की खुशी में बहुत जल्दी खुश हो जाते हैं, दूसरों से जलसी नहीं करते हैं, ईर्ष्या नहीं करते हैं, घमंडी नहीं होते हैं, अकड़ू नहीं होते हैं। और माइंडफुलनेस का मतलब यही है कि आप कम टू टर्म्स, अगर आप बहुत जल्दी समझ जाते हैं कि सिचुएशनल लीडरशिप होती है बॉस, इंटेलिजेंस आपका आपकी धरोहर नहीं है, और मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपको समझना होगा कि अलग अलग लोग अलग अलग काम अलग अलग ढंग से करते हैं, तो हर जगह पर सक्सेस आ सकते हैं, किसी से भी आ सकते हैं। आप सिर्फ वहां पर है तो सीखते रहिए, क्योंकि एक ही चीज है जो आप कर सकते हैं और वो है शामिल रह के, आंखें खोल के, सेंसेस खोल के। यू कैन ओनली बी पार्ट ऑफ दैट प्रोजेक्ट और वर्क, यू जस्ट नीड टू बी सिंपल अप्लाई योर ब्रेन्स, बी ओपन माइंडेड एंड ऑलवेज हैव दिस एज यू नो ओपन। मेरा बॉस हमेशा कहते हैं कि आपके जेब में अगर चीजें भरी रहेंगी और मैं कुछ दूं तो आप शायद कुछ कैरी नहीं कर पाएंगे। उसी तरह माइंड में भी है, माइंडफुलनेस का मतलब पूरा भरा हुआ नहीं होना चाहिए, उल्टा है। माइंडफुलनेस यानी ओपन माइंड, यानी एम्प्टी माइंड। बॉब पाइक कहते हैं, हमेशा कहते हैं कि एक चाइल्ड जो एक एडल्ट जो होता है ना, वो चाइल्ड लाइक ही होता है। Only thing is grown up body. But एक बच्चे जैसा क्यों नहीं होता, ये समझ में नहीं आता। तो बच्चा जो बहुत जल्दी किसी को हंसता हुआ देख के कैसे हंसता है, किसी के साथ अगर कुछ शेयर करना है तो कैसे मिल बांट के खाता है। आपको माइंडफुलनेस का रियल मीनिंग उस बच्चे से सीखना पड़ेगा जो साफ बताता है कम टू टर्म्स। 1:10 के स्केल में किसी के पास, किसी का थ्रेशोल्ड शायद पूरा 10 होगा, वो बहुत जल्दी चढ़ जाते हैं। तो आपको अपने आप में काम करना पड़ेगा, है ना, कैसे आप स्थिरता ला सकते हैं, कैसे दूसरे की खुशियों में शामिल हो सकते हैं। हमेशा आप नहीं जीत सकते हैं, आपको हार का भी स्वाद चखना पड़ेगा। आप हमेशा लीडर नहीं बन सकते हैं, कभी फॉलोअर बन जाओ, कभी कंट्रीब्यूटर बन जाओ, कभी कोऑर्डिनेटर बन जाओ, कभी ट्रेजरर बन जाओ, कभी स्पॉन्सर लाने का काम कर लो, कभी रिसोर्स पर्सन लाने का काम कर लो। तो आप कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन माइंडफुलनेस में डेफिनेटली डिग्री और लेवल होता है। आपको सिर्फ जागरूक आंखों से और आपके एक्सपीरियंस से, एनवायरमेंट से और एजुकेशन से सीखना होता है। थैंक यू। थैंक यू सर। अनदर क्वेश्चन इज फ्रॉम विशाल वाढ़ई। ही सेज हाउ टू बी सेल्फ ड्रिवन एज यू सेड व्हेन समवन इज लूजिंग होप। ओके, नाउ दिस इज समथिंग व्हिच इज व्हिच डजंट हैव एनी साइंस और अ लॉजिक। लेट मी टेल यू दैट इफ यू वांट टू विन ऑल द टाइम, इट इज बुकिश। यू कैन नॉट विन ऑल द टाइम बॉस। Now, I have told you in my deliberation also that
failure is a part of success. Failure is a part of success. Failure is not opposite of success. So let's say if you are trying, you have tasted failure. पहली बार आपने कुछ शुरू किया और आपने फेलियर चखा, तो फेलियर का मतलब क्या होता है? आपने गौर करना कि आपने प्रोसेस कौन सी, जाइए एनालाइज कीजिए पहले कि आपने प्रोसेस कौन सी ली, क्या अप्रोच था आपका, टेम्परामेंट क्या था, रिसोर्सेस क्या थे, उससे क्या सीखा. अगर गलती हुई तो हुई है साहब, मेरे से एडमिट करो. बी यू नो एक्सेप्टेंस इज द बिगेस्ट थिंग. एक्सेप्ट करो पहले. दूसरा, यदि आपको लगता है कि आपने गलती की है तो एक फ्रेश स्टार्ट लीजिए, फ्रेश मार्क लीजिए और उसके साथ में आप नए अप्रोच के साथ फिर फेल होइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है. मगर होप मत छोड़िए. देखिए, अगर होप थॉमस अल्वा एडिसन ने भी छोड़ा होता तो शायद वो 10,000 बार नहीं जाते वो एक्सपेरिमेंट करने के लिए. और जब उनसे पूछा गया, एक जर्नलिस्ट ने पूछा, सर यू डू नॉट नो हाउ टू मेक अ बल्ब फ्रॉम 9,999 टाइम्स दैट यू हैव ड्वेल्व अपॉन एज एक्सपेरिमेंटल. He said, no, gentlemen, I know 9,999 ways does not make a bulb, they make something else. So, you need to understand that aap agar conscious hai, conscious being, aap yahan jaise aap saans lete wakt bhi aap conscious hai kya pata nahi. Main to bahut logon ko janta hu jo saans bhi theek se nahi lete hain. Saans lena matlab saans andar gayi to pet phulna chahiye aur saans bahar aayi to pet andar jana chahiye. Ye kriya hai boss, aur conscious kriya hai, right? Ab आपको यह सीखना है कि रे ऑफ होप कहां से लाए. आप फेल होते जाइए. मेरी कहानी तो पूरी फेलियर की है. मैं 3 इंडस्ट्री में काम कर चुका हूं. मैंने पहले फार्मा इंडस्ट्री, सर मेरा इंट्रोडक्शन दे रहे थे फार्मा इंडस्ट्री, मैंने नौकरी छोड़ी है और जिस किसी नए कंपनी में ज्वाइन किया है ज्यादा पगार में किया है क्योंकि मैं अपने आप को मानता था, पहचानता था. दूसरा, अब इंडस्ट्री बदल के मैं अपने करियर में सबसे बड़ा साहब जो मार्केटिंग हेड कंपनी का हेड कहलाना सबसे बड़ी बात होती है, जो मैं चख चुका हूं. 2013 में सिक्स डिजिट की सैलरी होती थी मेरी, 150 लोग मेरे अंडर में काम करते थे. मगर वो मॉडेस्टी नहीं छोड़ी मैंने, मैंने वो अपना अकड़ूपन नहीं लाया. मैंने हमेशा देखा कि अगर मेरी इज्जत नहीं है, सेल्फ रिस्पेक्ट नाम की चीज होती है, आप जो कर रहे हैं उसमें मजा आ रहा क्या, और आपको लगना चाहिए कि यार ये मैं सिर्फ टाइम पास के लिए कर रहा हूं तो वहां से छोड़ दो. मैंने किया, मैंने डेयरिंग डिसीजन लिए लाइफ में, ये जानते हुए कि मेरे घर में मेरे अलावा और कोई नहीं है कमाने वाला, मगर लिए है क्योंकि मैं चाहता था, मेरे बिलीफ कन्विक्शन था. और बहुत ज्यादा ये बढ़ते हुए ये उत्साह में और आगे बढ़ेगा, ये डिग्री और लेवल और बढ़ते जाएंगे जैसे जैसे आप अपने आप पे काम करेंगे. रे ऑफ होप नाम की चीज सिर्फ एक ही है साहब, आपने चाहा तो हुआ, और ये आपके आपके सेल्फ इंडल्जेंस से ही आता है. सेल्फ इंडल्जेंस से सेल्फ एक्सप्लोरेशन आता है. मेला शिवा स्वर्ग दिसत नहीं, देव भेटत नहीं. तो आपको करना ही पड़ेगा और करते रहना पड़ेगा. तब तक करना पड़ेगा जैसे आप गोल्ड माइन में जाके आप सीधा गोल्ड पाते क्या? नहीं पाते. आप पहले बहुत सारे डस्ट पे जाते हैं, मिनरल पे जाते हैं, फिर कार्बन मिलता है. कार्बन के दो पहलू रहते हैं, ग्रेफाइट रहता है और एक एक्चुअली शिमरिंग गोल्ड होता है. लेकिन इसको प्रोसेस के थ्रू जाना पड़ता है. आप क्यों नहीं समझते कि आखिरी दम तक जब तक आप जिएंगे आपको सांस लेना पड़ेगा. आखिरी दम तक जब तक आपको सक्सेस नहीं मिलता, फेलियर करते करते अप्रोचेस बदलते जाओ, एक दिन मिलेगा मंजिल आपको. आई होप आई हैव आंसर्ड दिस. थैंक यू. यस सर, श्योरली यू हैव आंसर्ड दैट. Another question is not exactly relating to the title that we had for workshop. Maybe that's because of your biodata that you shared. That question is by Divya Kumar. She says, sir, can graduate student get startup funding? And if yes, what are the agencies that are approachable for us? Okay. Now, this is to do with, अच्छा, मेरे पास मैं कुछ अच्छे मित्र कमाए हैं जिंदगी में. जैसे वर्धा में मैं एक स्टार्टअप के लिए एंकरिंग के लिए बुलाया गया था. वहां पर 1200 लोग थे. जब मैं पहली बार देखा तो वो एक बहुत बड़ा मंजर था. लेकिन आदत है मेरी, 1000-2000 लोगों को मैं संबोधित कर सकता हूँ और ये भगवान की देन है, बनी है ऐसी, है ना, बनते बनी है. अब वहां पर जब मैं गया तो मैंने देखा संजय वयाल जी आए हैं, वहां पर एक से एक लोग आए हैं स्टार्टअप में, और उनसे मेरी मित्रता बढ़ी है. सबसे बड़ी बात, जो मित्र मेरे को बुलाया था वर्धा में, रोहन भामकर, जो वहां पर फैब सिग्नेचर की बहुत बड़ी फैक्ट्री चला रहे हैं, 15 लाख का वो वेज दे रहे हैं, यानी अपने एम्प्लॉइज को हर महीने पेमेंट दे रहे हैं. और वो उन्होंने शुरुआत कब की थी? अभी की थी, अभी इस पेंडेमिक में. इस पेंडेमिक में फैब सिग्नेचर्स, यानी जो हम कहते हैं लिनन, खादी से बनाए हुए कपड़े का वो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, और वो अब तो इंटरनेशनल जाने वाले हैं. वो मेरे खास मित्र हैं, हमेशा मेरे साथ रहते हैं.
याद रखिए, पैसा कभी पहले नहीं आता है। आप एक आइडिया तो बनाइए, उस आइडिया पे काम करेंगे और लोग आपको देंगे पैसा। पैसा कौन कौन दे सकता है? गवर्नमेंट। अब आप कहेंगे कि आप यूट्यूब में बहुत सारे मतलब वीडियोस देख चुके हैं जहां पर गवर्नमेंट कुछ मदद नहीं करता। ऐसा नहीं, गवर्नमेंट मदद नहीं करता क्योंकि गवर्नमेंट को वो आइडिया अच्छा नहीं लगता। अब आइडिया उसको फुल प्रूफ बनाइए, प्रोजेक्ट बनाइए। जैसे यवतमाल में एक मेरा बच्चा है, इलेक्ट्रिकल ETC का एक बच्चा है, वहां इकलौता बच्चा है वो अपने माँ बाप का, और उसके पास में 25 एकड़ है। अब एक दिन कॉल करके बोलता है, सर इंजीनियरिंग होगी, अब क्या करूं? बोला, क्यों, क्या किया तू, वो कर। उसने कहा, सर एरोनॉटिक्स में मेरे को इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन के एप्लीकेशन बहुत पसंद है। मैं बोला, एरोनॉटिक का फिर तेरे को कुछ करना पड़ेगा। वो कहता है कि सर वो उसके लिए पता नहीं सर, मेरे को समय लगेगा। मैंने बोला, फिर करना क्या चाहता लाइफ में? बोले, सर सिंपल है, मैं अपने माँ बाप को खुश रखना चाहता हूँ और अपने लिए कुछ करना चाहता हूँ, 25 एकड़ है मेरे पास। मैंने बोला, फिर यार इससे बड़ी बात क्या है? यवतमाल में जिस प्रांत का ये है, उस जगह में लेबर बहुत चीप है। और मैंने इससे सिर्फ एक ही चीज कही कि परिवार में कोई ऐसा है जो एग्रीकल्चरल सीड्स या ऐसी कोई कंपनी को जानता है? बोले, है ना सर। मैंने बोला, मैं एक सिंजेंटा नाम की कंपनी को जानता हूँ। बोले, सर बिल्कुल है, मेरे मामा ही है, वर्धा के हेड है। मैंने बोला, बेवकूफ कर क्या रहा है, मामा से बात कर और वो कंपनी के किसी बॉस से फोन पे बात करके बोल कि सर मैं यवतमाल में बैठा हूँ, 25 एकड़ है, मेरे मित्र का भी 25 एकड़ है, 50 एकड़ देता हूँ, कोई पायलट प्रोजेक्ट रन करते हैं, यहाँ लेबर चीप है, बताइए क्या करना है, आप कब आएंगे, मेरे से मुलाकात करेंगे, मैं कुछ सोचता हूँ, आप कुछ सोचिए, आइए कुछ मिलके करते हैं। कंपनियों के पास में फंड्स होते हैं, आप बड़ी बड़ी कंपनियों को अप्रोच कर सकते हैं। गूगल क्या करता है, आपके आइडिया लेता है, प्रोडक्ट वहां बनाता है और मार्केट में देता है, आपको करोड़ों रुपए देता है। अब जितने भी ये बड़े बड़े लोग हैं ना, उनकी सबकी सैलरी बाजू कर दो और आप सुंदर पिचाई जी की सैलरी बाजू कर दो, ये तब भी पहुंच नहीं पाते मिला के। सुंदर पिचाई जी इतना कमाते हैं, 125 करोड़ के ऊपर में उनकी सैलरी है, आपको मालूम है ना ये बात? अभी क्यों है? क्योंकि आइडिया, बॉस GPS बनाया उस आदमी ने। आइडिया विल गिव यू फंड, यू शुड नॉट टॉक अबाउट फंड फर्स्ट। सोचो तो कि कंज्यूमरिज्म, ये मार्केट पूरा कंज्यूमरिज्म है, ये मार्केट पूरा ऑनलाइन में जा रहा है, तो ऐसे क्या चीज है जो सरकारी तरकारी के अलावा भी चलती है? सोचो, पेट्रोल की बाइक अभी नहीं आने वाली है, कौन सा ईंधन है जो मैं अपने गाड़ी में डाल सकता हूँ और वो मैं बेच सकता हूँ, जिससे पैसे कमा सकता हूँ? क्या मैं अभी बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक्स व्हीकल आएगी, इलेक्ट्रिकल व्हीकल जाएंगी, तो क्या मैं अपना एक काउंटर बना सकता हूँ अपने घर पे, वो एक कंसोल बना सकता हूँ जिसपे लोग आके रिचार्ज करें? अगर ऐसा कुछ आप सोच सकते हैं तो सोच पहले आती है। सो आइडिया, आइडिया दैट बिल्ड्स योर बिजनेस, पैसे बाद में आते हैं। और पैसे आपको बहुत सारे कॉर्पोरेट लोग देंगे, गवर्नमेंट भी देगा, SMEs तो देते हैं, और डेफिनेटली मदद करूंगा। और कुछ नहीं तो मैं संजय व्यायाल जी से और रोहन बामकर जी से, और भी कुछ मित्र हैं मेरे जो एंटरप्रेन्योर बने हैं, US से पढ़ के इंडिया आए हैं, उनके पास में फंड्स है, वो फंड्स आपको देने को तैयार है, प्रोवाइडेड एक आइडिया तो बनाइए। जिस दिन एक आइडिया बनाया तो शेयर कीजिएगा, मैं उनका आपको नंबर दूंगा, बात कर लीजिए, आगे बढ़ जाइए, राइट? वैसे वर्धा में एक स्टार्टअप का एक कंपनी है, और वो कंपनी मैं मैडम पूनम मैम को डेफिनेटली बताऊंगा, उनके नंबर भी मैं मैडम के साथ शेयर कर दूंगा, इनकेस किसी को चाहिए होगा तो आप डेफिनेटली यू कैन प्रोसीड, राइट? राइट, थैंक यू। एनीथिंग एल्स? यस सर, 2 more questions आर देयर इफ यू से आई मे आस्क। Well, thank for that answer. That was really useful. Another question is from Parishil. She says, when we dream something big, that is not even seeming like we will fulfill it someday, but society from the very early period start underestimating us. They don't believe us that we are even able to do such thing. So how can we stay mindful and calm in that situation when nobody is believing us? ओके, डू यू वॉन्ट दी सोसाइटी टू बिलीव? क्या आप लोगों को बताते हैं आप क्या खा रहे घर में? क्या आप लोगों को बताते हैं आपके पास चादर कौन सी है ओढ़ने के, पहनने के लिए, कपड़े दिखाई देते हैं सब, मगर आप सिर्फ, अगर ये आपकी बिलीव सिस्टम है तो कहीं ना कहीं वैल्यू सिस्टम में एक प्रॉब्लम है। आप दूसरों की मत सोचो, वो काम मत करो जो दुनिया करने वाली है, वो आप मत करो उनके लिए, वो क्या सोचेगा, वो 4 लोग क्या कहेंगे, है ना? अरे ये तो ऐसा है कि दुनिया का सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। आप लोगों की बात, आप अपने अपना क्या कैसे कंट्रोल है अपना, अपने आपके खुद के लिए, हाउ यू नो व्हाट डू यू थिंक ऑफ योर सेल्फ, व्हाट इज योर एजेंडा फॉर लाइफ, व्हाट इज योर लॉन्ग टर्म एंड शॉर्ट टर्म गोल, व्हाट इज दैट यू वांट टू डू टुडे नाउ
and maybe keep doing it for entire life. I think these are all things which you have a control and you can do it. Now, as soon as you start thinking of the world outside, then you are not living your own life. You want to live a false life, which maybe is good to look, but not good to go. तो दूसरों को प्रभाव करने के लिए जी रहे हैं तो फिर तो बॉस आप गलत जी रहे हैं। आई एम एक्सट्रीमली सॉरी टू से दिस, हो सकता है कि आप थोड़े हर्ट हो जाए, मगर दुनिया की चिंता आप क्यों कर रहे हैं? क्या पेंडेमिक में कोई आपकी चिंता कर रहा था क्या? वही कर रहे थे जो आपके दोस्त है, आपके परिवारजन है। आपको माँ बार बार कह रही थी ना, बेटा मास्क उतारना नहीं, बेटा कपड़े बाहर रखना, एक ही थैली में लाना, वहां से निकालेंगे, धूप में रखेंगे, पूरा सुखा के उसके बाद यूज करेंगे। आपको मालूम है कपड़ों में कोरोना 8 घंटे रहता है, स्टील में 15 दिन रहता है, तो स्टील की चीजों को हाथ में लगाना। अब आप बताइए, आप लोगों की सोच रहे थे क्या? तब तो अपने लिए जी रहे थे आप, मगर कुछ लोग उसमें भी बड़े एंटरप्राइजिंग थे। आपको दूसरों के लिए अगर जीना है तो फिर आप सब छोड़ दो, अपेक्षा मत रखो अपने आप से, और एक समाज सेवक बन के लोगों के लिए काम करते रहो। बस जो लोग बोलेंगे वो उस पर चलते रहो, मगर आपको अपनी लाइफ में कुछ करना है, कोई योगदान है, कोई अपेक्षा है अपनी आप से, तो मेरे ख्याल से आपको सेल्फिशली अपने बारे में सोचना पड़ेगा। सेल्फिश होना प्रोफेशनल भी कहलाता है साहब। नाउ यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट व्हाट इज योर लाइफ, इज इट इंपॉर्टेंट टू यू? इफ इट इज इंपॉर्टेंट देन यू शुड हैव अ सर्टेन कंट्रोल ऑन इट, यू शुड बी डूइंग समथिंग सिग्निफिकेंट, यू शुड बी रीपिंग बैक टू योर फैमिली। द फैमिली हैज इनकर्ड लॉट ऑफ एक्सपेंसेस, टाइम, एनर्जी, एफर्ट इन ब्रिंगिंग यू अप, and there's some kind of morality which you need to repay back to them as well. So don't think much about ab duniya kya kahegi, ye duniya to kuch na kuch kehti rahegi. Aur aapko malum hai aapne sanju film mein wo jo teesre guru hai us wo kuch to log kahenge, logo ka kaam hai kehna, kehne to acha karenge to bhi aapko bura bolenge sab. Aapko batata hu, ye video banata hu aur main bhejta hu logo ko, kitne log hai, 1000 se zyada log hai mere list mein, magar dekhte kitne hai, 100, kyunki baki logo ko lag raha hai na. देखो लोग सोचेंगे, ये भी सोचेंगे कि हाँ ये कैसे क्या अचानक से आ रहा है, बट आपको अचानक से फॉरेन से कॉल आता है और बोलते हैं जेंटलमैन यू आर डूइंग अ गुड जॉब, नाउ आई वांट एन आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। आपको खुशी लगती है कि आपको कोई इंटरनेशनल देख रहा है? आप जिसे गुरु मानते हैं वो अचानक आपको एक दिन व्हाट्सएप में कॉल मैसेज ड्रॉप करता है और कहता है कि यू आर डूइंग अ फैंटास्टिक जॉब, लेट मी टेल यू दैट यू विल गो माइल्स। बट व्हेन आई से मैडम इवन इफ आई रीच 50% ऑफ व्हाट यू हैव डन, I think I'll call myself, I'll get qualified for to be successful. She said, no, you'll go much, much more. Conviction लाइए अपने आप में, जो कर रहे हैं आप उसमें सटीक बन के रहिए, और इस तरह से ही आपको सक्सेस कैसे मिलता है? सक्सेस तो रिजल्टेंट होता है बॉस, 100% होता है। इनफ एक वर्ड होता है, इनफ करो अपने लिए, 99.9 भी इनफ नहीं होता है, 100 के ऊपर कभी सुना नहीं, 101 टक्का मैं आऊंगा। What do you mean by आऊंगा 101 टक्का? 101 टक्का doesn't exist. It's one of the arithmetic interpretation, but life is not arithmetic. दो और दो चार नहीं, दो और दो आठ भी होता है बाबा, वो आठ की तरफ देखेंगे तो आप दो और दो अच्छा करेंगे। अच्छा हमेशा करो, प्रोसेस फोकस रहो, रिजल्ट तो बहुत अच्छा आएगा अगर प्रोसेस अच्छा रहेगा तो, राइट? थैंक यू, थैंक यू सो मच सर। I'm sure Pari is well content with your answer, and you very rightly said that selfish, being slightly selfish, is also a part and parcel of professionalism. And once again, I thank you and congratulate everyone that we met with this resource person, and for this reason, for this cause, we are together today for this much time. We shared thoughts, which is very beneficial for all the attendees. Thank you so much, sir. Now I request Pratik Bezalwar, sir.